गुरुवे गौरचंद्राया राधिकाय तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। नमः कृष्णाय वासुदेवाय देवकी नंदनाय नंदगोपकुमाराय गोविंदाय नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर शिवासदि गौर भक्त वृंद। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे हरे। वेलकम फॉर भक्ति शास्त्री स्टडी ऑफ श्रीमद्भगवद्गीता चैप्टर 10 दी विभूति योग ऑपुलेंसेस ऑफ द एब्सोल्यूट एंड वी आर इन दिस सेक्शन वेयर अर्जुन एक्सेप्ट कृष्णस पोजिशन एंड रिक्वेस्ट टू हियर मोर ऑफ हिज ऑपुलेंसेस। सो व्हाट कृष्ण टोल्ड अर्जुन इन 4 सीड वर्सेस ऑफ भगवद्गीता अहम सर्वस्य प्रभव। और इन दिस 10th चैप्टर व्हेन कृष्ण सेज नमे विदु सर्वणा नमः ऋषिना नमः ऋषिः अहमादिरि देवानां। सो अर्जुन इज सेइंग आई बिलीव एंड एक्सेप्ट एवरीथिंग यू सेड एज ट्रुथ। सो इन दिस वे कृष्ण इज अर्जुन इज प्रेइंग कृष्ण एंड देन अर्जुन सिंह स्वयं एवात्मानं वेतत्वं पुरुषोत्तम। वेतत मीन्स नो, ओनली यू कैन नो यूर सेल्फ, नो बडी एल्स कैन नो यू। पुरुषोत्तम, पुरुषोत्तम मीन्स यू आर अबव 3 पुरुष अवतार। पुरुषोत्तम मीन्स अबव कारुण दक्षाय विष्णु, गर्भो दक्षाय एंड क्षीरो दक्षाय विष्णु। They are called Purush and you are Uttam. You are above Purush Avatar, Purushottam. You are Dev Dev Jagatpati. So there may be Dev, but you are the worshipable even for all the Devas. You have a pastime and you are the master of the whole Jagat, whole world. Chakravartipal said, therefore you alone know about yourself. Nobody can know you. So Srila Prabhupada, Chakravartipal says, not only are you supreme among them. Among them means among? Not you are supreme among them. Who are they? 3 Purusha Avatar. You are the lord of those lords up to Brahma, who have become the creator of this material body, Bhut Bhavan Bhutesh. Not only you are the lord of all them, you are also the performer of pastime, Dev, taking the Deva as instrument in your pastime. The word Dev means, Div Deva means one who plays. Moreover,
Moreover, out of your infinite mercy, you are the master of those like me, just as Das, dwelling within the universe. So you are Jagatpati and I am one of the individual in the Jagat. So you are my master. All four of these terms starting with Purushottam and ending with Jagatpati. So all these are, you are this, you are this, you are this. Another meaning is this. These words must be taken as terms describing the nature of being the Supreme Person. So this, it means these terms describe who is Purushottam. The Purushottam is one who is the father of creation. Bhut Bhavan. Purushottam is one, but since sometimes father is not respected, Arjun says, you are the controller of all the creator, Bhutesha. So you are not only the father, but you are most respectable Ishwar. But sometimes even the controller is not worthy of worship. Therefore, he says, you are the Dev among all the Devas. Though the Devas are worshipful, sometimes they do not give protection. Therefore, you are the protector of the universe, Jagatpati. So there are two ways. The meaning of Purushottam is fourfold here. You are creator, you are protector, you are master of all, therefore you are Purushottam. Srila Prabhupada writes, Supreme Lord Krishna can be known by a person who are in relationship with him through the discharge of devotional service like Arjuna and his followers. It means iska matlab Krishna ke saath sambandh. अब एक मैं आपसे प्रश्न पूछता हूँ, हु इज कृष्ण? मेरा आपसे प्रश्न है, कृष्ण कौन है? बोलिए, जल्दी बोलिए, टाइम कम है. सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड हेड. हाँ, I am asking regarding this line. Krishna can be known by a person who are in relationship with Krishna. Ab main aapse pooch raha hu. Acha. Ab koi Arjun se puche Krishna kaun hai to kya kahega? Bhagwan kahega kya? Mere mitra kahega. हनुमान से पूछो राम कौन है क्या कहेगा? भगवान ने कहेगा. और यशोदा से पूछो कृष्ण कौन है क्या कहेगा? और गोपियों से पूछो कृष्ण कौन है क्या कहेगा? हमारा प्रेमी. तो आपके लिए कृष्ण कौन है? परम पुरुष है तो है. अब आपके कहने से क्या फर्क पड़ता है? हमारा स्वामी है, हम उसके सेवक हैं. ये हमारी पहचान जब तक नहीं हुई, जब तक कृष्ण के साथ हमारा संबंध नहीं है, प्रभुपाद जी कहते हैं, तब तक कोई भी कृष्ण को समझ नहीं सकता. संबंध कृष्ण के साथ स्थापित, इसलिए गुरु जब दीक्षा देता है तो हमारा संबंध स्थापित करता है कि अब आप दास हो. ये जो हमारी दीक्षा के बाद दास शब्द लगता है ये हमारे संबंध का सूचक है. ये संबंध है. जब तक भगवान के साथ संबंध नहीं है तब तक भक्ति शुरू ही नहीं होती, तब तक भगवान को जानना संभव ही नहीं है. इसलिए भगवान के साथ प्रभुपाद जी लिखते हैं, संबंध होना बहुत जरूरी है. कोई असुरी प्रवृत्ति का हो, भगवान का शत्रु हो, तो भगवान को थोड़ी जान सकता है. केवल स्नेह से भगवान को जा सकता है. और ज्ञानी भी भगवान को जान नहीं सकते.
वो कहते हैं कृष्ण की क्या जरूरत है, भगवान तो सब जगह है, ब्रह्म है, तो कृष्ण को ही गीता से निकाल देते हैं। ऐसे लोग भगवान कृष्ण कहते हैं मुझे नहीं जान सकते। इसलिए प्रभुपद कहते हैं गीता को सीखना है, समझना है, तो ऐसे समझो जैसे अर्जुन ने समझा। अर्जुन कहता है परम ब्रह्म परम धाम पवित्रम परमम भवम पुरुषम शाश्वतम देवम आदि देवम अजम विभु आहुस्तम अभिषेक सर्वे। ऐसे आप कृष्ण को मानोगे तो कृष्ण को जानोगे, नहीं मानोगे तो नहीं जानोगे। श्री प्रभुपाद लिखते हैं वदन्ति तत्तत्त्वविदस्तत्त्वं तज्ज्ञायं ज्ञानमद्वयं ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्द्यते। वही एक परम सत्य है, ज्ञानियों के लिए ब्रह्म है, योगियों के लिए परमात्मा है, भक्तों के लिए भगवान है। तो अंतिम जो लास्ट स्टेज ऑफ अंडरस्टैंडिंग एब्सोल्यूट ट्रुथ इज भगवान। कोई मुक्त भी हो, ब्रह्म को भी जानता हो, परमात्मा को भी जानता हो, फिर भी भगवान को नहीं जान सकता। इसलिए गीता में जैसे कृष्ण अपने लिए कह रहा है और अर्जुन जैसे कृष्ण को मान रहा है, ऐसे जो परंपरागत गीता को सीखेगा वही भगवान श्री कृष्ण को जानेगा और मानेगा। भले कभी कभी देखा है आपने जैसे निराकारवादी भी गीता के ऊपर प्रवचन करेंगे, भागवत के ऊपर प्रवचन करेंगे, कृष्ण भी कहेंगे, लेकिन कृष्ण पुरुषोत्तम में ये नहीं जानेंगे। 15वें अध्याय का नाम है पुरुषोत्तम योग, उसमें 3 श्लोक की गीता है। पहले है 2 प्रकार के जीव हैं मुक्त और बद्ध, फिर इन दोनों से ऊपर है परमात्मा, फिर है परमात्मा और जीवों से ऊपर है पुरुषोत्तम। वहाँ ये श्लोक लिखे हैं 3 श्लोक की गीता। देवो इमौ स्वर्गलोके जीव देवो इमौ पुरुष क्षर चाक्षर एव च क्षर सर्वाणि भूतानि कूटस्थोते उत्तम पुरुषत्वान्य परमात्मा इति उदाहरते जो लोकोत्तम आवृत्ति विवृत्ति अव्य ईश्वर यस्माम् अक्षरात् अक्षरात् अपि चोत्तम अतो अस्मि लोके वेदे च प्रथित पुरुषोत्तम यो माम एवम असमूढो जानाति पुरुषोत्तम सविधि भजते माम सर्वभावेन भारत इति गुह्यतमं शास्त्रम तम उक्तम मया एतद् बुद्ध्वा बुद्धिभ्यः कृतश्च भारत। तो ये 15वें अध्याय में पुरुषोत्तम भगवान को जानने से वो उसकी बात प्रभुपाद जी कह रहे हैं। भगवान को अर्जुन पुरुषोत्तम इसलिए कह रहे हैं, वो पुरुषोत्तम करके भगवान को कोई नहीं जानते। भूत भावन भगवान को कहते हैं, भले भगवान है लेकिन सबका स्वामी है, सब जीवों का स्वामी है, ये भी लोग नहीं जानते हैं। ये भी अगर मान ले भगवान सबका स्वामी है, भूत भावन है, फिर भी सोचेंगे इन सबका स्वामी तो देवता भी हो सकते हैं। बोले नहीं, भूत भावन भूतेश देवताओं का भी ईश्वर है, देव देव जगतपति है, देवताओं के लिए भी पूजने हैं। इसलिए भगवान श्री कृष्ण के विषय में सत्य की स्थापना अर्जुन यहाँ कर रहा है अपने अनुभूति के आधार पे, और जो ऐसे कृष्ण के जो ऐसे अर्जुन के चरण चिन्हों में चलेगा वही कृष्ण को समझ सकेगा। आपको जानना मुश्किल है, इसलिए हम आपकी विभूतियों के विषय में पूछ रहे हैं, क्योंकि वो भौतिक जगत में होती हैं। आपकी विभूतियाँ बड़ी आकर्षक हैं, आप उसके विषय में विस्तार से सुनाइए। ये आगे वाले श्लोक का तात्पर्य है।
अब हम श्लोक 17 पढ़ेंगे। हाँ, कहाँ तक पहुँचे हैं? इसमें 16 मिसिंग है ना, ये 16 की तात्पर्य चल रहा था। 16 श्लोक इसमें नहीं दिख रहा है, अब 16 पढ़ रहे हैं। चलो जी, आ जाओ 16 श्लोक। नौ का नहीं, 10 का पढ़ना। हाँ, ये मेरा तो चला गया क्या? आप श्लोक पढ़िए। वक्तुम अर्हसि अशेषेण दिव्य आत्मविभूते याभिर्विभूतिर्योगा एवं त्वाम व्याप्य तिष्ठसि। तो इसका तात्पर्य ये है, चलो पहले निकाल ही लो, निकाला है तो कंटेंट भगवद गीता। वक्तुम, वक्तुम मतलब आप वक्तव्य दीजिए, जैसे वकालत होती है ना। वक्तव्यम अहरस्य अशेषण, कुछ शेष मत छोड़ना, पूरे का पूरा बताना। दिव्य है आत्मविभूति है, आपकी जितनी भी दिव्य, आपकी आत्म मतलब आपकी विभूतियां हैं, उसके विषय में विस्तार से बताओ। या भी विभूति भी लोकान, जिन विभूतियों से आप इस लोक में प्रविष्ट हैं। इमाम त्वम व्याप्य तिष्ठति, आप इस दुनिया में कैसे स्थित है सर्वव्यापक रूप से, इसके विषय में आप हमें बताइए। श्री प्रभुपाद जी लिखते हैं इस श्लोक में, इन दिस वर्स इट अपीयर्स दैट अर्जुन इज ऑलरेडी सेटिस्फाइड विद अंडरस्टैंडिंग द सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड एट कृष्णा बाय कृष्णास ग्रेस। अर्जुन हैज पर्सनल एक्सपीरियंस इंटेलिजेंस, कितनी चीजें चाहिए। देखो अर्जुन क्यों इस बात को मानता है, एक तो अनुभव है, व्यक्तिगत अनुभव पहली बात, दूसरा बुद्धि और तीसरा ज्ञान। तो देयर इज नो डाउट फॉर अर्जुन, फिर भी वो ये प्रश्न पूछ रहे हैं क्यों, क्या प्रश्न क्या पूछ रहे हैं? प्रश्न एक शब्द है, देखो बिलू में, देखो यहाँ बिलू में क्या है, क्या प्रश्न है अर्जुन का? ऑल परवेसिव, इसको हिंदी में क्या कहेंगे? सर्वव्यापी। हाँ, सर्वव्यापी आप कैसे हैं? ऑल परवेडिंग। क्योंकि सामान्य लोग और निराकारवादी केवल भगवान के सर्वव्यापी रूप को ही जानना चाहते हैं। तो ये अर्जुन ने क्यों प्रश्न पूछा है, क्या आपको लगता है लास्ट लाइन में वह परपट में क्या लग रहा है, क्यों पूछा है ये प्रश्न अर्जुन ने? सामान्य जन के हित के लिए पूछा है। अब ये है चक्रवर्ती पाद, क्योंकि भगवान आपके विषय में सत समझना बहुत मुश्किल है, इसलिए आप अपनी विभूतियां बताओ। आपकी विभूतियां बहुत दिव्य है मतलब आकर्षक है, उसके विषय में आप पूर्ण रूप से बताओ, अशेषेण बताओ। और कृष्ण कहते इट इज इम्पॉसिबल दिस ऑल ऑफ माई विभूति इज फुली, सबका मैं पूरा नहीं बता सकता हूं। तो कहते स्पीक अबाउट दोज विभूतिज बाय विच यू स्प्रेड यूर सेल्फ इन दिस वर्ल्ड, और लोकों में आप क्या करते हैं उसको छोड़ो, इस लोक में कैसे है ये बता दो। कितने बड़े हैं तो इसकी मेहमान तो शेष भी नहीं गा सकता है, तो इतना तो बता दो कम से कम। और ये हमने पढ़ा प्रभुपाद जी का,
ऑन बिहाफ ऑफ अदर्स। अब 17 श्लोक। कथम विद्यामहं योगिन त्वं सदा परिचिन्त्यं केषु केषु च भावेषु चिन्त्योऽसि भगवन् मया। अब अपना नाम लेके अर्जुन कहते हैं कथम विद्याम अहम योगिन, हे महायोगेश्वर हे योगी हम आपको कैसे जान सकते हैं। तुम सदा परिचिंत हर समय आपका प्रकृष्टेण रूपेण चिंतन मतलब पूरी रूप से चिंतन कैसे कर सकते हैं। केशु केशु च भावेशु, यहां भाव का अर्थ है रूप। देखो केशु केशु लार्ड इन वेरियस ऑब्जेक्ट्स, केशु केशु च भावेशु यहां भाव का अर्थ है कौन से रूपों में, कौन से ऑब्जेक्ट्स में, कौन से रूपों में हम आपको चिंत्योसी भगवान मया, भगवान हम आपका चिंतन कर सकते हैं। और मास्टर ऑफ द योगा बाय व्हाट मेथड ऑफ थिंकिंग कैन आई नो यू एट ऑल टाइम्स, हाउ शैल हाउ शुड आई थिंक ऑफ यू with devotion in various objects. O master of the yoga, in contemplating you are constantly, in what manner should I know you? In which object shall I think of you while meditating on Lord Bhagavan? O Lord one who possesses yog shakti, Bhagavan ko kehte hain aap योग माया के स्वामी हो, हाउ कैन आई थिंकिंग ऑफ यू नो यू विद्यान एट ऑल टाइम्स, मैं हर समय आपको कैसे जानूं। ऑफ कोर्स यू से भक्ति माम अभिजानती यावान यस चास्मि तत्वतः, ओनली बाय डिवोशन वन कैन बी नोन, मैं जानता हूं ये बात, बट इन व्हिच ऑब्जेक्ट भूतेषु कैन आई थिंक ऑफ यू। This means how can I perform bhakti by thinking of you in various objects? For what purpose are you saying this? कि मेरे को विभूतियां दिखाओ क्यों? O yoga, O yogi, O master of yoga maya, in contemplating you intently, parichintayan. Parichintayan का मतलब प्रकृष्टेण रूपेण चिंतन, पूरी रूप से पूरे भाव से आपका चिंतन करें, कंटेम्पलेटिंग यू इंटेंटली एंड कॉन्स्टेंटली सदा। हाउ शुड आई अंडरस्टैंड यू एज द मास्टर ऑफ योगा फुल ऑफ अनलिमिटेड ऑस्पिशियस क्वालिटीज, इन व्हिच ऑब्जेक्ट डू यू रिवील यूर सेल्फ केशु केशु च भावेशु सो दैट आई कैन मेडिटेट अपॉन यू। सो भाव का यहाँ अर्थ है ऑब्जेक्ट। Answer both of these questions. This can be done through the distribution of vibhutis. Describing the vibhutis, thus teach me about those vibhutis. Prabhupada likhte hain, as stated in previous chapter, Supreme Personal Godhead is covered by yoga maya. Kahan padha hai? Kaun se adhyay mein? Saatve adhyay mein. क्या श्लोक है? नाहम प्रकाशति सर्वस्य योग माया समावृत मूढ़ो बिना बिजानाति लोको मामजम अव्ययम्। इस श्लोक के दृष्टिकोण से प्रश्न पूछा, ओनली सरेंडर सोल एंड डिवोटी कैन सी हिम मीन्स कृष्ण। नाउ अर्जुन इज कन्विंस्ड दैट हिज फ्रेंड कृष्ण इज द सुप्रीम गॉड, but he wants to know the general process by which all pervading Lord can be understood by the common man. Common man including the demon and atheist cannot know Krishna because he is guarded by his yoga maya energy. Again these questions are asked by Arjun for their benefit. O superior, is the superior devotee is concerned not only for his own understanding but for the understanding of all mankind. So Arjuna out of his mercy because he is Vaishnava, a devotee, is opening for the common man the understanding of all pervasiveness of Supreme Lord. So Arjuna ke ye do shlok 16 aur 17
एक वैष्णव के हृदय से सबके हित के लिए पूछा है। अर्जुन को कोई संदेह नहीं है, देयर इज नो डाउट, सबके भले का सोचा है। ही एड्रेस कृष्णा स्पेशली एज योगिन बिकॉज कृष्णा इज द मास्टर ऑफ योग माया एनर्जी विच कवर आर अनकवर कृष्णा अकॉर्डिंग टू द विल ऑफ कृष्णा। कॉमन मैन हु हैज नो लव फॉर कृष्णा cannot always think of Krishna, therefore he has to think materially, और material think के लिए दुनिया में देखना है, दुनिया में विभूतियाँ क्या है, तो विभूतियाँ भगवान जो बताएंगे कुछ स्पिरिचुअल है, कुछ मटीरियल है, कुछ अवतार हैं, तो इसका विभाजन करके भी आपको देखना पड़ेगा। अर्जुन इज considering the mode of thinking of materialistic people of this world. The word केशु केशुचि भावेशु refer to the material nature. The word bhav means physical things. Because materialists cannot understand Krishna spiritually, they are advised to concentrate mind on physical things and try to see how Krishna is manifested by physical representations. Verse 18. Vistrena atmano yogam vibhutim cha janardana भूय कथ्य तृप्ति शुणवतो नास्ति मे अमृतम। भूय कथ्य तृप्ति, दोबारा बताइए, आपने सातवें अध्याय में बताइए, नवे में बताइए, फिर दोबारा बताइए, क्योंकि मेरी तृप्ति नहीं हो रही है सुनने से, क्योंकि ये अमृत है। शुणवतो नास्ति मे तृप्यति अमृतम, आपके मुख से अमृत सुनने से तृप्ति नहीं हो रही है, इसलिए आप विस्तार से अपनी विस्तृत आत्मनो दो बातें बताओ, आपके भक्ति योग के बारे में बताओ और आपकी विभूतियों के बारे में बताओ। हे जनार्दन, मैं आपका जन हूं और आप मेरे स्वामी हैं जनार्दन, इसलिए मुझे बताओ। सो चक्रवर्ती पाद लिखते हैं, भगवान ने कहा मैंने पहले आपको कहा है अहम सर्वस्य पर भवो मत सर्वम प्रवर्तते, अभी और क्या पूछ रहे, सभी तो बोल दिया कि सब कुछ का मैं आधार हूं। इसलिए यू शुड अंडरस्टैंड एवरीथिंग इज माय विभूति, सब सब अब हो गया, दोबारा क्यों पूछ रहे हो। इति मत्वा भजन्ते माम, मेरा भजन करो, मैंने आपको पहले ही कह दिया, अब कह रहा बट स्पीक इन डिटेल अबाउट यूर विभूतिज एंड अबाउट यूर भक्ति, आपकी विभूति और आपकी भक्ति के विषय में पुनः बताइए। प्लीज टेल अगेन, ओ जनार्दन द पीपल सच एज मी जन बाय द स्वीटनेस ऑफ यूर बेनिफिशियल इंस्ट्रक्शन यू क्रिएट लॉन्गिंग अर्दन, आपके मधुर मार्गदर्शन हमारे लिए आपको पाने की इच्छा उत्पन्न करता है, हम आपके जन हैं, आप जनार्दन हैं। यू मेक मी अस एजिटेड, अर्दन का मतलब एजिटेड, एंड यू मेक अस बेग व्हाट कैन वी डू, अर्दन के दो अर्थ है, आप हमारे को विचलित करते हैं कि हम आपके बारे में जानें, आप हमको कहते हैं कि हम प्रार्थना करें, क्योंकि आप अर्दन है, जन के अर्दन है, तो यहां जनार्दन के दो अर्थ हैं, प्रार्थना करना और उत्कंठित होना भगवान को जानने के लिए। न मेरे कान थकते हैं सुनने से, न मेरी जबान थकती है। अब कहते हैं बट आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू मेनी टाइम्स, अब कृष्णा मानो अर्जुन को कहते हैं मैंने आपको 4-6 में बता दिया था, अजो पिसन आवे आत्मा, मैंने आपको 7-8 में बताया रसो हम अपसु, तो अभी दोबारा आप क्यों पूछते हैं विस्तार। जनार्दन एज प्रीवियसली एक्सप्लेन, मीनिंग ऑफ द लाइन इज क्लियर, मीनिंग ऑफ जनार्दन एज प्रीवियसली एक्सप्लेन, बलदेव विद्याभूषण ने किसी और जगह पे जनार्दन का व्याख्या किया है, चैप्टर 3 में वर्ष 1 में जनार्दन है और उसमें एक्सप्लेन द पर्सन
फ्रॉम हू पीपल हु आर डिस्ट्रेस्ड आस्क रिलीफ. दोज पीपल हु आर डिस्ट्रेस्ड आस्क रिलीफ फ्रॉम ए पर्सन इज कॉल्ड जनार्दन. अर्दन डिस्ट्रेस, जनार्दन जो दुखी है वो भगवान से कहते हैं हमारे को दुख से मुक्त करो. जनार्दन के और भी बहुत सारे अर्थ हैं. कल पर हनीषी हम भागवत में पढ़ा रहे थे, वहाँ भी जनार्दन आया था, वहाँ कुछ जनार्दन के और अर्थ निकाले थे. सो जनार्दन का आप एक दो चार अर्थ अच्छी तरह से समझ लेना. श्री प्रभुपाद सीधा लिखते हैं, ऐसा ही एक श्लोक सूत गोस्वामी ने कहा है भागवत में कि भगवान की कथा अमृत वाली है, अमृतमय है, पर सुनते सुनते थकते नहीं. वयम तो न वित्रप्याम उत्तम श्लोक विक्रमे यशृणवतम रस ज्ञानम स्वादु स्वादु पदे पदे. जितना सुनते हैं बस एक एक के बाद एक आनंद आ रहा है, इसलिए बताइए बताइए और बताइए. दस अर्जुन इज इंटरेस्टेड इन हियरिंग अबाउट कृष्णा एंड स्पेशली हाउ ही रिमेन्स एज द ऑल परवेडिंग सुप्रीम लॉर्ड. Now as far as the Amritam nectar is concerned, any narration or statement concerning Krishna is just like nectar, and this nectar can be perceived by practical experience. क्या लिखा है प्रभुपाद जी ने? कृष्ण के विषय में कोई चीज अमृत है, लेकिन इस अमृत को पीने के लिए अनुभव चाहिए, एक्सपीरियंस चाहिए. मॉडर्न स्टोरीज फिक्शन हिस्ट्रीज आर डिफरेंट फ्रॉम द इंटरनेशनल पास्ट टाइम ऑफ लॉर्ड. आज दूसरा कुछ पढ़ोगे थक जाओगे, फेंक दोगे उसको, दोबारा नहीं पढ़ोगे. मॉडर्न स्टोरी यू कैन नेवर ट्राई टू रीड इट अगेन. देयरफॉर देयर आर द स्टोरीज ऑफ इनकार्नेशन ऑफ लॉर्ड नोटेड इन द पुराणस. द पुराणस द हिस्ट्रीज ऑफ बायगॉन एजेस एंड रिलेट द पास्ट टाइम ऑफ द वेरियस इनकार्नेशन ऑफ लॉर्ड. इन दिस वे रीडिंग मटेरियल रिमेन फॉर एवर फ्रेश डिस्पाइट रिपीटेड रीडिंग. चेतना महाप्रभु ने 100 बार भागवत से ध्रुव और प्रहलाद का चरित्र सुना. हर 3 महीने सुनते थे इसका अर्थ, 18 साल में सुना. आप लोग दोबारा बताएंगे ध्रुव को, ध्रुव के बारे में आप कहेंगे हमें मालूम है क्या, दोबारा बताओगे. 5-5 साल का था, मासी ने कहा चला गया, माँ ने कहा भगवान मिल गया. महाप्रभु कहते हैं जितने ध्रुव को उत्कंठा थी भगवान को पाने की, उससे 1% भी हमारे अंदर उत्पन्न हो जाए तो हमारा जन्म सफल हो जाए. कितनी डिटर्मिनेशन थी. और प्रहलाद कितना भी कष्ट आए भक्ति से 1 इंच भी नहीं हिले, ऐसा हमारे अंदर दृढ़ संकल्प हो जाए तो कितना लाभ हो जाए. ये दोनों में मुख्य ये बातें महाप्रभु देखते थे, भक्ति में उत्कंठा कितनी है और भक्ति में दृढ़ता कितनी है कि विचलित कोई नहीं कर सकता. उत्कंठा और विचलता, उत्कंठा का उदाहरण ध्रुव है और विचलित नहीं हो रहे हैं वो प्रहलाद महाराज है. कोई भी परिस्थिति विचलित नहीं कर सकती. अब लास्ट सेक्शन है, बहुत क्विक इसको खत्म करेंगे क्योंकि इसमें सिर्फ नाम है विभूतियां के, कितनी विभूतियां हैं ये देखिए. अब भगवान उत्तर दे रहे हैं 19 से 42 तक. श्री भगवान वाच अंतते कथयिष्यामि देव्यः आत्म विभूतिः प्राधान्य प्रधान्यात् कुरु श्रेष्ठः नास्ति अंतो विस्तरस्य मे. हंत का एक हंत जो शब्द है बाय माय मर्सी, हंत का अर्थ है मैं दया करके. हंत कहते हैं जैसे कोई अपना बहुत प्रिय, जैसे कोई कहे अरे मेरे प्रिय, जिसके प्रति दया का भाव हृदय में उत्पन्न हो उसको हंत कहते हैं. बाय माय मर्सी आई विल टेल यू हंत ते कथयिष्यामी. तो हंत की अर्थ यहाँ परिभाषा है दया से. मेरे हृदय में तुम्हारे लिए करुणा है इसलिए मैं आपको बताऊंगा. क्या बताओगे? दिव्य ही आत्मविभूतियाँ, मैं अपनी दिव्य आत्मविभूतियाँ बताऊंगा. लेकिन कौन सी? प्राधान्यता जो मुख्य है वो. सबका कोई अंत नहीं है, वो बेअंत है. आई विल टेल यू ओनली द मोस्ट इम्पॉर्टेंट बिकॉज ऑल
best, there is no end to my manifestations. Hant here express compassion. Hant ka matlab daya. Hant means compassion. अब क्या कहते भगवान, अब मैं क्या बताऊं आपको, मैं मुख्य बताऊंगा, नहीं कि आपको बताऊंगा घास भी मेरी विभूति है और ईंट भी मेरी विभूति है, यह तो ये भी मेरी, लेकिन इसके बारे में नहीं बताऊंगा, खास खास है वो बताऊंगा। Those forms are useful for meditation as they are. They should not be considered like the limited representation of the Shakti, which are mentioned in this chapter. Srila Prabhupada, it is not possible to comprehend the greatness of Krishna and his opulences. The senses of the individual soul are limited and do not permit him to understand the totality of Krishna's affairs. Still, the devotees try to understand Krishna, but not on the principle that they will be able to understand Krishna fully at any specific time or in any state of life. Rather, the very topic of Krishna is so relishable that they appear to the devotee as nectar. Thus, the devotee enjoy them. In discussion Krishna's opulence and his diverse energies, the pure devotee take transcendental pleasure. Therefore, they want to hear and discuss them. Krishna knows that living entities do not understand the extent of his opulence. He therefore agrees to state only the principal manifestation of his different energies. The word of pradhanyata is very important because we can understand only a few of the principal details of the Supreme Lord. For his features are unlimited, it is not possible to understand them all. And the vibhuti as used in this verse refers to opulence by which he controls the whole manifestation. Now, ek vibhuti ki ek definition diya di hai. Vibhuti used in this verse refers to opulences by which he controls the whole manifestation. In the Amar Kosh dictionary, it is stated vibhuti indicate an exceptional opulence. Isko hum aapko. The impersonal or pantheist cannot understand the exceptional opulence of Supreme Lord, nor the manifestation of his divine energies. Mayavadi, ye sab bhagwan hai, wo nahi samajh sakte ki bhagwan ka विभूतियां क्या है या भगवान की शक्तियां क्या है। बोथ इन द मटेरियल वर्ल्ड एंड द स्पिरिचुअल वर्ल्ड हिज एनर्जीज आर डिस्ट्रीब्यूटेड इन एवरी वैरायटी ऑफ मैनिफेस्टेशन। नाउ कृष्णा इज डिस्क्राइबिंग व्हाट कैन बी डायरेक्टली परसीव्ड बाय कॉमन मैन, दस पार्ट ऑफ हिज वेरिएटेड एनर्जी इज डिस्क्राइब्ड इन दिस वे। मैं आपसे प्रश्न कौन सा पूछने वाला था, एक्सेप्शनल ऑपुलेंस, इसका मतलब है कहीं आप जाओ ऐसे कोई चीज देखो तो आपकी जबान से निकले ओ माय गॉड, इसका मतलब जो चीज आपको भगवान याद दिलाए वो विभूति। कोई चीज आप देखो और अब आपको भगवान की याद आ जाए वो विभूति, ये विभूति की डेफिनेशन है। एक्सेप्शनल ऐसी चीज जिसको देख के आपको माय गॉड। हमारे पार्थ सारथी मंदिर के म्यूजियम में कोई अंग्रेज आया, वो सांप के ऊपर विष्णु को देखा सोया, बोला माय गॉड, बोला यही गॉड है, यही गॉड जो सोया है ना, यही गॉड है। और कोई सांप पे नहीं सो सकता, यही सो सकता। तो अब ये मैंने आपको एक रूल बताया, विभूति वो है जिसको देखकर भगवान याद आए। अब आप मुझे इसका जो आज उत्तर देगा वो मैं समझूंगा कि बुद्धिमान है। कौन सी सबसे अच्छी विभूति है भगवान की,
भाई मैंने आपको प्रिंसिपल बताया जिसको देख के भगवान याद आ जाए। अब आप बताओ वो कौन सी सबसे अच्छी विभूति भगवान की है? ब्यूटी, ब्यूटी पार्लर जाके देखो। हाँ, मर्सी, हाँ, डिवोटी इज राइट आंसर। चेतना महाप्रभु कहते भक्त वो है जिसको देख के भगवान याद आए। तो दसवें अध्याय में जो चतुर्श्लोकी में भगवतों का वर्णन है वो सबसे बड़ी विभूति है। प्रैक्टिकली लोगों को भगवान को याद दिलाने के लिए भगवान की विभूति है डिवोटी सपेदा है। नहीं, अब आगे चढ़िए। बीसवां, अब बीसवें से शुरू हो गया। अहम आत्मा गुणाकेश सर्वभूताश्यस्तत अहम आदिश्य मध्यम च भूतानां अन्तेव च, ऐसा ही श्लोक है ग्यारहवें स्कंद में। उद्धव को ही भगवान विभूतियां बता रहे हैं सोलहवें अध्याय में, और वहां ये श्लोक शायद 18-19 ऐसे कुछ है। बिल्कुल ऐसा है, अहम आत्मा गुणाकेश, यहां आत्मा का अर्थ है परमात्मा, क्योंकि आत्मा का अर्थ जीव आत्मा नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि नीचे कह रहे हैं कि मैं क्या हूं, अहम आदिश्य मध्यम च भूतानां अन्तेव च, तो मैं प्रकृति से पहले था, प्रकृति मैं हूं, प्रकृति के बाद रहूंगा, तो ये जीव तो नहीं हो सकता ना। सृष्टिकर्ता तो जीव नहीं हो सकता। सर्वभूत आश्य स्थित, सारे भूत आश्य जो सारे शरीर धारी हैं उनके हृदय में रह रहा हूं, तो परमात्मा सबके हृदय में रहते हैं ना। ओ काम करर ऑफ द स्लीप गुणाकेशरा, एक अर्थ क्या है, नींद का विजेता। लेकिन नींद का विजेता वास्तव में, नींद मीन्स इग्नोरेंस, इग्नोरेंस का मतलब, इसका मतलब कांकरर ऑफ स्लीप, कांकरर ऑफ इग्नोरेंस। दूसरा अर्थ है गुड़ाकेश का, अज्ञान का विजेता, वन हु कांकर द इग्नोरेंस। और तीसरा हमने आपने बताया था, मतलब याद है किसी को? अब इसमें आएगा देखना गुड़ाकेश, गुड़ आकेश क्या होता है देखना। आई एम द सोल ऑफ प्रकृति, आई एम द सोल ऑफ प्रकृति। प्रभुपाद ने देखो तात्पर्य सीधा परमात्मा लिखा होगा, अनुवाद में देखो क्या लिखा है। ट्रांसलेशन में क्या लिखा है, सुपर सोल, परमात्मा है। तो आई एम द सोल ऑफ प्रकृति, अहम आत्मा सिचुएटेड एज द स्पिरिट विद इन ईच यूनिवर्स एंड विद इन ईच लिविंग एंटिटी, आई अलोन एम द क्रिएशन मेंटेन एंड डिस्ट्रक्शन ऑफ क्रिएशन। भला आत्मा तो नहीं करेगा ना क्रिएशन मेंटेन एंड डिस्ट्रक्शन, इसलिए ये परमात्मा है अहम आत्मा गुणाकेश, ये इसका अर्थ है। अब चक्रवर्ती पाद क्या लिखते हैं, फर्स्ट यू शुड थिंक ऑफ मी अलोन एज द काज ऑफ ऑल दीज विभूतिज बाय यूजिंग जस्ट वन ऑफ माय पोर्शंस। अब ये जो यहां देख रहे हैं ना, ये लास्ट वर्स है इस श्लोक की, एकांशेन स्थितो जगत, वो बात है ये। आई एम आत्मा द सोल विद इन द प्रकृति, आई एम द क्रिएटर ऑफ द महत्त्व दी पुरुष एंड परमात्मा करुण दक्षाई विष्णु। इसका मतलब ये जो आत्मा शब्द है इस श्लोक में वो करुण दक्षाई विष्णु, ये परमात्मा गर्भ, ये क्षीरो दक्षाई विष्णु भी नहीं है, करुण दक्षाई विष्णु। ये जो आत्मा है ये करुण दक्षाई विष्णु है, क्योंकि ये महत्त्व की भी सृष्टि करता है, क्षीरो दक्षाई नहीं करता है, इसलिए ये आत्मा है कारण दक्षाय विष्णु। ओ वन हु कांकर स्लीप गुड़ाकेश, यू आर क्वालिफाइड फॉर मेडिटेशन सिंस यू डू नॉट स्लीप, आप ध्यान कर सकते हो क्योंकि आप सो नहीं सकते। आई एम सिचुएटेड इन द एग्रीगेट ऑफ ऑल बींग्स वैराज, वैराज ब्रह्मा को कहते हैं वैसे,
जिसके अंदर सारे जीव समाये होते हैं। आई एम सिचुएटेड इन एग्रीगेट ऑफ ऑल बींग्स वैराज एंड द अंतर्यामी ऑफ द विराट गर्भोदक्षाई विष्णु। गर्भोदक्षाई विष्णु को वैराट कहते हैं और ब्रह्मा जी जिसके अंदर सारे जीव हैं उसको एक और शब्द भी कहते हैं, क्या कहते हैं, हिरण्यगर्भ। आई एम सिचुएटेड इन द एग्रीगेट ऑफ ऑल बींग्स वैराज, ठीक है। आई एम ऑल्सो सिचुएटेड विद इन द हाइट ऑफ ऑल लिविंग एज ए अंतर्यामी ऑफ इंडिविजुअल क्षीरोदक्षाई विष्णु। टू मीनिंग्स एज गिवन टू द फ्रेज सर्वभूत आशय स्थित। आई एम द काज ऑफ क्रिएशन आदि मेंटेनेंस मध्यम एंड डिस्ट्रक्शन द एंड। सो इसमें आत्मा है ये कारुण दक्षाई विष्णु, गर्भोदक्षाई क्षीरोदक्षाई सब इसमें आ जाते हैं। अब इसको ऐसे समझें, सारी प्रकृति की आत्मा कौन है, कारुण दक्षाई। एक ब्रह्मांड की आत्मा कौन है, और हर कण कण में भगवान का कौन सा अंश है, परमात्मा। तो ये तीनों ऐसे आत्मा है, ये ऐसे तीनों आत्मा है सृष्टि की, एक प्रकृति की आत्मा, एक ब्रह्मांड की आत्मा और एक कण कण में व्यापक आत्मा वो उस परमात्मा, ठीक है। ये तीनों इसमें आ जाते हैं। घोड़ा केश का मैंने आपको दूसरा अर्थ नहीं बताया, यहाँ और कहीं लिखा है, यहाँ नहीं आया। तो यहाँ सर्वभूत जो है उसको तीन प्रकार से बताया गया है, पहले प्रकृति, फिर एक ब्रह्मांड, फिर कण कण। तो इसलिए तीनों विष्णु का वर्णन हो गया। श्री प्रभुपाद, गोड़ा केश, डार्कनेस ऑफ स्लीप। जो इग्नोरेंस प्रभु कहते हैं, प्रभुपाद लिखते हैं, दोज हु आर स्लीपिंग इन डार्कनेस, इग्नोरेंस इज नॉट पॉसिबल टू अंडरस्टैंड सुप्रीम लॉर्ड। अब गोड़ा केश की दूसरी माना सुनाओ। Because Arjuna is above such darkness, therefore Krishna is telling him. Primary expansion Prabhupada likhte, Karun Dakshay Vishnu. अब गुड़ा केश की दूसरी माना कौन सी बतानी है मुझे? गुड़ का मतलब गुड़, जो मीठा होता है, और आ केश का मतलब है ब्रह्मा और शंकर के लिए भी जो बहुत प्रिय हो, गुण की तरह मीठा लगे, उसको कहते हैं गुड़ाकेश। वो है अर्जुन, जिसको शंकर भी प्रेम करते हैं, ब्रह्मा भी प्रेम करते हैं, सारे देवता जिससे प्रेम, गुड़ आकेश। ऐसे एक और अन्य स्थान पे चक्रवर्ती पाद ने इसका तात्पर्य लिखा है। अब प्रभुपाद लिखते हैं, पहले है पहला पुरुष है कारण दक्षाई, तो वही है। देयरफॉर आत्मा आर सोल ऑफ द महत तत्व यूनिवर्सल एलिमेंट्स, ये कारण दक्षाई। When Mahavishnu entered manifested universe again, super soul every living entity, तीनों विष्णु की बात है, देखो आप समझ गए, तीनों विष्णु है। सुबाल उपनिषद में लिखा है, क्या लिखा है, प्रकृति आदि सर्वभूतांतरयामी सर्वशेषी च नारायणः। Supreme Personality of Godhead is existing as the super soul in all manifestation, manifested universe. Three Purusha Avatara described in Srimad Bhagavatam. ये भी हम जानते हैं पंचरात्र में, नारद पंचरात्र में भी इन तीनों अवतारों का वर्णन है। तो ये श्लोक, इसमें आप एक बात पक्की याद करें, गलती कभी नहीं करना, अहम आत्मा गुणाकिस, जो आत्मा शब्द है वो तीन पुरुष अवतारों का सूचक है, ठीक है, एक बात याद कर ली है। अब आगे वाला श्लोक, आदित्यानाम अहम विष्णु हो ज्योतिषाम रविरंशुमान मरीचिर मरुताम अस्मे नक्षत्राणाम अहम शशि
आदित्य किसको कहते हैं जी? सूर्य आदित्य के पुत्रों को, कुंती के पुत्रों को कौनते, आदित्य के पुत्रों को आदित्य, दित्य के पुत्रों को दैत्य, दानु के पुत्रों को दानव, दानु, दानु का पुत्र दानव। तो आदित्यों में मतलब आदित्य के पुत्रों में अहम विष्णु, आदित्य के 10 पुत्र हैं, उनको कहते हैं 10 आदित्य। उनमें से सबसे छोटा है वो है वामन देव, वो है विष्णु। तो यहां पहले ही भगवान कहते हैं, पहले में अपनी विभूतियां बताई 3 विष्णु पुरुष अवतार, दूसरे में पहली विभूति बता रहे हैं मैं वामन देव हूं। आदित्य नाम मतलब आदित्य के 10 पुत्रों में, तो आदित्य का 1 पुत्र सूर्य है, विवस्वान उसका नाम है, ये आदित्य का पुत्र है। इंद्र भी आदि का पुत्र है, और 10 के नाम भी आपको ढूंढने हैं तो ढूंढ सकते हैं, तुष्टा है, वरुण है, अभी हमने नीचे पढ़े थे आदित्य के बच्चों के नाम सब, तो 10 आदित्यों के नाम आप उसमें, विष्णु में हूँ मतलब कौन है आदित्यम विष्णु कौन हो गया? वामन देव। ज्योतिषाम रविर अंशुमान, जो प्रकाश देने वाले हैं उसमें मैं रवि हूं, चंद्रमा। अमंग आदित्य आई एम विष्णु एंड अमंग दी लाइट्स आई एम दी मैनी रेज सन। अंशुमान, अंशुमान मतलब जिससे बहुत अंश निकलते हैं, रश्मि और बहुत से प्रकाश की किरणें निकलती हैं, वो सूर्य में हूं। तो पहला वामन, दूसरा सूर्य। मरीचिर मरुताम अस्मि अमंग दी विंड मरुत, कितने मरुत हैं जी? 49 मरुत हैं। अच्छा, मरुत किसके बेटे हैं? बेटे हैं दित्य के, लेकिन दैत्य नहीं है, ये देवता है। दित्य के बेटे देवता है 49 मरुत। मरुताम अस्मि मरीचिर अस्मि मरुताम अस्मि अमंग दी विंड गार्ड मरुता आई एम मरीची मरीचि मरुताम अस्मि। नोट द स्टोरी टोल्ड इन श्रीमद भागवतम 6:18 इंद्र एंटर दित्य बोम, वो कैसे 49 मरुत हो गए वो कहानी कही गई है। उसमें जो 49 में जो मरीचि है वो मेरी विभूति है उनमें से। नक्षत्राणाम अहम शशि, जितने ग्रह हैं उनमें मैं चंद्रमा हूं। शशि माने शशि अर्थ चंद्रमा, और प्रभुपाद का यहां तात्पर्य होना चाहिए हाँ। अमंग दी 12 आदित्य आई एम वामन देव, अमंग दी इल्यूमिनेशन आई एम दी सन, अमंग दी 49 मरुता आई एम मरीचि, अमंग दी आई एम दी मून, अमंग दी हु शावर नेक्टर द लॉर्ड ऑफ द कंस्टेलेशन, नक्षत्रों में मैं। इन दीज वर्सेज जेनेटिव केसेस यूज टू इंडिकेट एन आउटस्टैंडिंग मेंबर ऑफ द ग्रुप। वामन अमंग राइदिया मतलब आदित्य सारे ही विभूति है, उनमें वामन में महान हूं लॉर्ड। अब प्रभुपाद का तात्पर्य किसके ऊपर है? 12 आदित्य है ये सब ऐसे, ये चीज तो आप सब जान गए, वही चीज है। मून रिप्रेजेंट कृष्ण। अब प्रभुपाद गए, इट अपियर्स फ्रॉम दिस वर्स दैट मून इज वन ऑफ द स्टार। अब प्रभुपाद के लोग चंद्रमा को ग्रह नहीं मानते हैं, साइंस वाले चंद्रमा को कुछ और मानते हैं, तो इसलिए प्रभुपाद गए, इट अपियर्स फ्रॉम दिस वर्स दैट मून इज वन ऑफ द स्टार, देयरफॉर स्टार आर ट्विंकल That twinkle in the sky also reflect the light of sun. आप अपनी रोशनी नहीं है चंद्रमा की, सन से रोशनी दे रहा है। The theory that there are many suns within the universe is not accepted by Vedic literature. The sun is one, and as by the reflection of sun the moon illuminate, so also do the stars. Since the Bhagavad Gita indicate here and there the moon is one of the star, the twinkling stars are not suns but are similar to the moon. Samapat aaiye vedanam sama vedo asmi
देवानामस्मि वास्वः इन्द्रियाणामस्मनश्चास्मि भूतानामस्मि चेतना वेदों में मैं सामवेद हूं, देवताओं में मैं इंद्र हूं। वास्व का मतलब इंद्र, वास्व इंद्र का मुख्य काम है वर्षा करना, इसलिए इंद्र का एक नाम है मघवान। मघवान, मघवान जैसे धनवान होता है ना, जैसे मघनोरी कहते हैं बादलों को, जो बादलों का स्वामी है वो मघवान। मघवान इंद्र को कहते हैं, इंद्र को शक्कर भी कहते हैं। शक्कर का मतलब 100 अश्वमेध यज्ञ करने वाला, शक्कर सप्तक्रतु। एक ये नाम भी इंद्र का है, वास्व वास्व। इंद्रियाणाम चस्मि अन्न, में इंद्रियों में मन हूं। और भूतानाम अस्मि चेतना, प्राणियों में मैं चेतना हूं। Among the Veda, I am Samved because it is outstanding for sweet songs. क्यों सामवेद हूं? क्योंकि मधुर छंद है गाने के। देवताओं में इंद्र हूं वास्व, their king. I am the ज्ञान शक्ति or power of consciousness, चेतना belonging to all living entities. Srila Prabhupada said, difference between the matter and spirit is matter has no consciousness like the living entity. Like living entity, therefore this consciousness is supreme and eternal. Consciousness cannot be produced by combination of the matter. Prabhupada ने ये लिखा इतना ही कि चेतना मैं हूँ, चेतना जो है वो आत्मा का लक्षण है और ये परमात्मा की विभूति है, ये भौतिक चीजों से नहीं आ सकती। आगे रुद्राणाम शंकरचास्मि वितेशो यक्ष राक्षसाम, वितेशो यक्ष राक्षसाम वसूनाम पावकश्चास्मि मेरु शिखरीणाम अहम्। रुद्राणाम अस्मि शंकरश्चास्मि, 11 रुद्रों में मैं शंकर हूँ। रुद्र है सब 11, उन सब के नाम है। भागवत के तीसरे स्कंद में 11 रुद्रों की उत्पत्ति है और उन सब के नाम है, और उनकी 11 रुद्रयाणी पत्नियां उनके भी नाम। उनमें से भगवान कहते हैं मेरी विभूति शंकर है। वितेशो, वित्त किसको कहते हैं भैया? धन को। और उसका यक्ष रक्षसाम कुबेर है, धन का देवता कौन है? देखो यहाँ 11 का नाम लिखा पड़ा है यहाँ। अमंग रुद्र आई एम शंकर, ब्रह्मा सेड माय डियर बॉय रुद्र यू हैव 11 अदर नेम्स, मनु मनु महिंसा महान शिव ऋध्वज उग्र रेता भव काल वामदेव एंड धृतवर्त। ये 11 रुद्रों के नाम है, उनमें से शंकर एक है, रुद्राणाम शंकर चास्मि शिव। एंड अमंग द यक्षस एंड राक्षस आई एम कुबेर, कुबेर इज यक्ष। अमंग द वसुज आई एम फायर, पावक मतलब फायर। मेरु शिखरी नाम, जो शिखर वाले पर्वत में उनमें मैं सुमेरु पर्वत हूं। 8 वसु है, कौन से 8 वसु? देखो लिखे पड़े, आप ध्रुव सोम धर्म अनिल पावक प्रत्योष और प्रभास। ये 8 प्रकार के वसु है, उनमें से पावक वसु जो है वो भगवान कहते हैं मेरी विभूति है। पावक अग्नि, अनिल का अर्थ भी अग्नि है। मेरु सिकरी नाम अहम, 11 रुद्र हो गया शंकर या शिव। इनमें जीव है कौन है? ये कहा क्या नाम है? देखो
ध्रुआप ध्रुव ध्रम अनिल पावक प्रत्यु प्रभाष, इसका नाम दियो था मेरे को, दियो वसु था, दियो इसमें नाम देख तो नहीं रहा है, वसु है तो वसु, अपना विषम देव वसु है, इनमें से कौन सा है? सोम ध्रुवा आगे प्रोदसाम च मुख्यमां विधि पार्थ बृहस्पतिम सेनानी नाम अहम स्कंदः सरसाम अस्मि सागरः प्रोदसाम च मुख्यमां विधि पार्थ बृहस्पतिम, जितने पुरोहित हैं उन सब में मैं देवताओं का प्रस्त बृहस्पति हूँ। सेनानी नाम स्कंद, जितने सेनापति हैं उनमें मैं शंकर जी का बेटा से स्कंद हूँ। सरसाम अस्मी सागर, पानी के जितने भी जलाशय उसमें मैं सागर हूँ, बॉडी ऑफ वाटर में मैं सागर हूँ। प्रभुपाद इंद्र इज द चीफ डेमिगॉड ऑफ हेवनली प्लैनेट्स एंड इज नोन एज द किंग ऑफ हेवन, ये वास्तव की बात कर रहे हैं। Planet on which the, he resigned is called Indralok. Brahaspati is Indra's priest. And since Indra is the chief of the kings, Brahaspati is chief of the priest. And as the Indra is the chief of all kings, similarly, Skanda or Kartikeya, the son of Parvati and Shiva, is the chief of all military commanders. And of all the bodies of water, the ocean is. And these representations of Krishna only give hints to his greatness. महर्षीणां भृगुरहं ग्रामस्मेकमक्षरं यज्ञानां जपयज्ञोऽस्मि स्थावराणां हिमालयः। महर्षीणां अहं महर्षियों में मैं भृगु हूँ। ग्रामस्मि एकम अक्षरम, जो ग्राम अमंग वर्ड्स आई एम ओम, ग्राम जो उच्चारण किए जाते हैं उनमें मैं अक्षर हूं, जो कभी क्षर नहीं होता है ओम, या अक्षर का अर्थ है ओम। ग्रामान अस्मि एकम अक्षरम, जो एक अक्षर है कभी क्षर नहीं होता है वो मैं ओम हूं। यज्ञानाम यज्ञ में मैं जप यज्ञ हूं, ये प्रचार के लिए बहुत अच्छा श्लोक है, सब यज्ञों में मैं जप यज्ञ। और हम इसको प्रचार करते हैं तब तीसरे अध्याय का एक श्लोक पढ़ते हैं कि भगवान कहते हैं सृष्ट्वा क्या है यज्ञ सृष्ट्वा प्रजापति ही अनेन प्रसवेदम, भगवान ने यज्ञ को पैदा किया, देवता को किया, मानव को कहा, फिर कहा यज्ञ करो इससे आपकी काम धेनु है, इससे काम धोके तो भाई आपकी सब इच्छाएं यज्ञ पूरा करेगा। तो भगवान ने कहा यज्ञ करो, अब कौन सा यज्ञ करोगे, तुम्हारे घर में तो फ्लैट में रहते हो, धुआं तो आ कर नहीं सकते, पंडित ला नहीं सकते, घी मिलता नहीं है, तो बस अब यज्ञ करना है आपको, तो एक यज्ञ भगवत गीता में लिखा है यज्ञानाम जप यज्ञ, इसमें सारे यज्ञ में मैं जप यज्ञ हूँ, इसलिए जप करो आपके सब यज्ञ हो। और फिर स्थावराणाम हिमालय, जो हिल नहीं सकते हैं उनमें मैं हिमालय हूँ, हिमालय स्थावराणाम हिमालय। ब्रह्मा के पुत्रों में मैं भृगु, ये भृगु वो है जिसको सबने भेजा था भगवान की परीक्षा लेने के लिए, जिसको छाती पे भगवान के लात मार के आया, और आज भी भृगु की लता का निशान है, भृगु चरण चिन्ह है भगवान की छाती पे। प्रणव हूं मैं, जप यज्ञ हूं। अब क्या बलदेव विद्याभूषण कहते क्यों जप यज्ञ हूं, क्योंकि इसमें कोई पशु बलि नहीं देनी पड़ती, ये आसान यज्ञ है, इसमें कोई हानि नहीं। मेरु एंड हिमालय आर टेकन इन टू सेपरेट विभूतिज बिकॉज द फर्स्ट इज आउटस्टैंडिंग बिकॉज ऑफ हाइट एंड द सेकंड इज बिकॉज ऑफ इमोबिलिटी। मेरु ऊंचा ज्यादा है और हिमालय स्तर ज्यादा है, दोनों पर्वत है। श्री प्रभुपाद लिखते हैं ब्रह्मा ने जो पुत्र किए उनमें भृगु है, ओमकार है,
समझ में आ गया, हिलता नहीं है, स्थावरान हमारा हिल नहीं सकता है, एक जगह खड़ा है। मेरु लंबा है, मेरु के चारों ओर घूमता है, इसकी सूर्य का रथ भी घूमता है, इसमें मेरु पर्वत के वो तो सोने का है कहते हैं, तो उसको लंबाई चौड़ाई ऊपर है बहुत बड़ी। और प्रभुपाद जी हरे कृष्ण महामंत्र जप है, हो गया। और वही बात लिखते हैं, पशु हत्या की जरूरत नहीं है, हरे कृष्ण जपो, सिंपलेस्ट एंड प्यूरेस्ट है। हिमालय कौन सा वाला हिमालय? यही है हिमालय, यही हिमालय, और कहां से लाएंगे? ये बहुत लंबा है, रशिया में भी ये दिखता है, पाकिस्तान में भी इसका हिस्सा है हिमालय का, हिमालय बहुत लंबा है। आगे पढ़िए, अश्वतः सर्व वृक्षाणां देव ऋषिणां च नारदः गंधर्वाणां चित्ररथः सिद्धानां कपिलो मुनिः। वृक्ष जो है उनमें मैं पीपल का वृक्ष हूं, अश्व का अश्वत का अर्थ है पीपल, इसको पीपल समझना चाहिए, बड़ नहीं, पीपल का वृक्ष। और देव ऋषियों में मैं नारद हूं, गंधर्वों में चित्ररथ हूं जो अर्जुन का मित्र है, और सिद्धों में मैं कपिल हूं, ये भगवान का अवतार है। हाँ क्या बनियान नहीं है, पीपल है, लिखा है अच्छी तरह से, बहुत बड़ा रिसर्च इसके ऊपर हुआ। और महाराज जो उस वक्त में प्रभुपाद के ट्रांसलेटर थे और एडिटर थे, क्या नाम है पतले से, हाँ अभी है, यहाँ आते रहते हैं कभी, हाँ मेरे को नाम आएगा तब याद बताऊंगा, बहुत पतले से कदम कांड महाराज के गुरु जय अद्वैत महाराज कहते ये पीपल है। वो ट्रांसलेटरों ने तो भगवान ने प्रभुपाद ने लिखा पितृलोक, उन्होंने लिखा ट्री लोक, तब उनको पता ही नहीं है पितृ क्या होता है, तो वो ट्री लिख देते थे। तो उस जमाने में जैसे बनियान आ गया तो बनियान आ गया, अब उतार नहीं सकते हैं, इसलिए रहने दीजिए बनियान को, इसको पीपल ही मानना, तो पीपल में विष्णु का वास है, समाज में पीपल में विष्णु का वास माना जाता है। सिद्धानाम कपिल अमंग द ट्रीज वर्दी ऑफ वर्शिप आई एम दी, देखो क्या लिखा है बलदेव ने, सी देखो यह क्या लिखा है बलदेव विद्याभूषण, क्या लिखते हैं पीपल, एक्सीलेंट पीपल ट्री हूं, सीधा पीपल लिखा है ना, उसको कहे पहले क्या है कि पेड़ के नीचे लोग बैठते थे सब्जी बेचने के लिए, तो इसलिए पेड़ को कहते थे, पेड़ के नीचे बैठे हैं बनिया हैं, बनिया का मतलब पेड़ के नीचे बैठ के सामान बेचने वाले, तो पीपल का ये पेड़ है जिसके नीचे बनिया बैठते थे। ये बनिया शब्द इसी से निकला है कि पेड़ के नीचे बैठने वाले। ये बनिया आया था कि लोग कहते हैं ना हल्का बनिया, मतलब पेड़ के नीचे बैठकर सामान बेचने वाले, वैसे ये पीपल है, ये बात आप समझ लें। और अब देखो ये बलदेव विद्याभूषण की कमेंट्री में स्पर्श है, चित्ररथ है और सिद्धू में करदम का बेटा और देवूति का बेटा कपिल। बनियान ट्री अश्वस्थ इज वन ऑफ द हाईएस्ट एंड द मोस्ट ब्यूटीफुल ट्री एंड द पीपल इन इंडिया ऑफन वर्शिप इट एज वन ऑफ देयर डेली मॉर्निंग रिचुअल। बताओ पीपल को लोग पानी देने जाते हैं कि बड़ वट को, पीपल को, इसलिए भाषा में ये शब्द आया, लेकिन है पीपल, और बाकी सब चीजें नॉर्मल है। उचाही सर्वस्व अश्वानां विधीमाम अमृतो उद्भवम्
ऐरावतम गजद्राणाम नराणाम च नराधिपतिम। समुद्र मंथन हुआ था अमृतोद्भव का, मतलब जिस समुद्र से अमृत निकला था उससे एक घोड़ा निकला था, उसका नाम था उच्चेश्वरवा, वो मैं हूँ। और एक निकला था हाथी, उसका नाम था ऐरावत, वो भी मेरी विभूति है। और नराणाम नराधिपतम, मानुओं में मैं राजा हूँ। ठीक है, नराधिपति मतलब राजा, उच्चेश्वरवा घोड़ा है। अब एक और नोट लिखा है यहां, देखो जरा बलदेव विद्याभीषण ने नोट, बोथ बिकम प्रॉपर्टी ऑफ इंद्र। उच्चैश्वरवा मीन्स लाउडली प्रेज्ड, एरावत इज सो कॉल्ड बिकॉज हिज मदर्स नेम इज एरावती। एरावत हाथी, एरावती हथनी का बेटा है, इसलिए उसको एरावत कहते हैं। और यहां उच्चैश्वरवा का दो, एक बलदेव विद्याभूषण अलग अर्थ लिखा है, उच्चेश्वरवा एक घोड़ा भी कह सकते हैं। अमंग दी हॉर्स आई एम उच्चेश्वरवा, अमंग दी एलिफेंट आई एम एरावत। द स्पेशल क्वालिटी ऑफ बोथ दीज इज दैट दे अरोज फ्रॉम द चर्निंग ऑफ द मिल्क ओशन। बोथ बिकम प्रॉपर्टी ऑफ इंद्र। उच्चैश्वरवस मीन्स लाउडली प्रेज्ड। सरल भाषा श्रोत, मुश्किल में मत जाओ। प्रभुपाद जी समुद्र मंथन की कथा लिख रहे हैं, शंकर ने विष पी लिया, उच्चैश्वरवा नाम का घोड़ा में निकला था, वो बलि महाराज ने ले लिया था और इंद्र ने हाथी ले लिया था। अमंग द ह्यूमन बीइंग्स किंग रिप्रेजेंट द कृष्णा, बिकॉज कृष्णा मेंटेनर ऑफ द यूनिवर्स एंड किंग्स अपॉइंटेड अकाउंटिंग देयर बॉडी गॉडली क्वालिफिकेशन। किंग लाइक महाराज युधिष्ठिर, महाराज परीक्षित, लॉर्ड राम, दे आर राइटियस किंग्स। द वैदिक लिटरेचर किंग इज कंसिडर्ड द रिप्रेजेंट ऑफ गॉड नरदेव। प्रभुपाद जी किंग के ऊपर थोड़ा तात्पर्य लिखा है, अब पढ़िए। आयुधानाम अहम वज्रम, धेनुनाम अस्मि कामधुक, प्रजनस्यास्मि कंद्रपः, सर्पानाम अस्मि वासुकी। आयुध जो अस्त्र शस्त्र है उसमें मैं वज्र हूं, जो कैसे बना है, दधीचि के अस्थियों से बना है, और दधीचि के अस्थियों में नारायण कवच का प्रभाव था। धेनु नाम अस्मि कामधेनु, गायों में मैं कामधेनु हूं। प्रजनश्चास्मि कंद्रपः, इसका मतलब क्या है देखो, प्रजनश्चास्मि कंद्रपः, काम प्रजा की उत्पत्ति करने वाले में मैं कामदेव हूं। दो जगह कामदेव है गीता में, और कहां है आप पढ़ चुके हो, धर्मा विरुडो भूतेषु कामो अस्मि भर्तृषव, सातवें अध्याय में, वहां भी काम विभूति है, यहां भी काम विभूति है। धर्म के विरुद्ध जो काम नहीं है वो मैं हूं, और यहां जो संतान उत्पन्न के लिए काम है वो मैं हूं। दो जगह भगवद गीता में काम है। ठीक है, सर्पानाम अस्मि वासुकी, जो सर्प है उसमें मैं वासुकी हूं। अब दोबारा एक बार अनंत भी आएगा, तो एक मुंह वाला और ज्यादा मुंह वाला, वासुकी एक मुंह वाला होगा। यस, गायों में जैसे भगवान को सुन भी पसंद है, भगवान को पसंद तो सारी गायें हैं, उन्हीं से पैदा हुई है। ये कामधेनु गाय इस धरती के ऊपर भगवान की विभूति है, और वो तो भगवान के जो अपने गोलोक धाम में है, सौरभि अभि अपाल अयंतम, वो गोलोक धाम में या नहीं है, जो धरती के ऊपर विभूति है वो कामदेव है, कामधेनु है। और ये कामधेनु वशिष्ठ जी के पास थी, और ऐसी एक जमदग्नि के पास भी थी, दो जगह कामधेनु थी। वो तो नीचे नहीं आती है सुरभि,
तो वो लोग में जाऊंगे तब दूध मिलेगा, यहाँ तो थैलियों वाला मिलेगा। वो सुरभि को नीचे लाए थे इंद्र वादो, लेकिन यहाँ ये शब्द में क्या लिखा है देखो, काम धेनु, शब्द काम धेनु, प्रभुपद का तात्पर्य पढ़ते हैं, थंडर बॉल इन दी माइटी वेपन, ठीक है, इन कृष्ण लोग, देखो प्रभुपद ये नहीं कहते धरती पे विभूति है, इन कृष्ण लोग स्पिरिचुअल दिखाओ दर काल सुरभि, कृष्ण लोग की वहां जानकारी दे रहे हैं प्रभु प्रभुपद, यहां सुरभि नहीं है, यहां सुरभि नहीं है, वो कौ गोलोक धाम में है। अनंत चास्मी नागानाम, क्या प्रश्न है? क्या इंद्र इंद्र जो ले आए थे वो सुरभि गांव को मांग के लाए थे, उनके पास तो नहीं है, मांग के लाए होंगे, हाँ क्योंकि कुछ चीजें इंद्र के लोक में हैं जो इंद्र के लोक की नहीं है, जैसे अप्सरा है, कौन सी, उर्वशी, वो भगवान नारायण की जांघ से उत्पन्न है, ऐसे कोई भगवान की विभूतियाँ इंद्र के लोक में भी हैं, क्या पारिजात, वो भी भगवान को धरती पे तो लाए थे लेकिन हैं तो भगवान के धाम की कुछ चीज़ें, सो ऐसे सुरभि गाय को इंद्र लाए थे कि भगवान मेरे से गुस्से में है, गाय को देखेंगे तो मुझे क्षमा कर देंगे, लेकिन यहाँ कामधेनु शब्द सीधा कामधेनु लिखा है, और कामधेनु गाय को कहते कामधेनु सब इच्छा पूरी करने वाली, तो वही मानना आसान है। अनंत चास्मी नागाना, फिर अनंत आ गया, उधर वासु किया है, फिर सर्पों में और अनंत आया नागों में, वो सांप या नाग, वरुण याद साम हम पितृणाम अर्यमा चास्मी यम संयम ताम हम अमंग दी नागा, नागा हैव मेनी हेड्स वेर इज सर्प हैज वन हेड, ठीक है, ये है दोनों में अंतर, वासु की एक मुंह वाला है, अनंत बहुत मुंह वाला है, ठीक है। अमंग इनहेबिटेंट ऑफ वाटर आई एम वरुण, अमंग पितर आई एम अरिमा, अमंग पनिशर आई एम यम, तो ये तीनों देवता हैं, अनंत जो है वो भगवान बलराम की विभूति है, बलराम का विस्तार है, और बाकी दोनों हैं देवता, वरुण और अरिमा, और दोनों आदित्य हैं, ये दोनों देवता हैं और दोनों आदित्य हैं, ये आदित्य के पुत्र है, अरिमा भी आदित्य का पुत्र है और वरुण भी आदित्य का पुत्र है, ऐसी भी आप में से किसी के पास गौरंगा प्रभु के नोट हैं? नहीं, भगवत गीता के ऊपर आप इस सुबोधने में आए होंगे कुछ ना कुछ, गौरंगा अपने नोट एक बनाए हुए हैं, कभी देखे थे, बहुत अच्छे हैं, एक श्लोक का दूसरे श्लोक के क्या संबंध है उसने बड़ा अध्ययन किया, डायरेक्टर है तो गुजरात का डॉक्टर है, सॉरी पंजाब का है, डॉक्टर है बॉम्बे में है, उसने गीता के ऊपर नोट लिखे हैं, उसके अच्छे नोट। उसने जैसे एक चार्ट बना के आपको दे दिया है, ये विभूतियों में ये अवतार हैं, ये देवता हैं, ये भौतिक है, ऐसे उसने विभाजन भी करके देखा है, ये अपनी बुद्धि से कर ले गया मेरे कंप्यूटर से कुछ, इसमें वही पड़ा था, गौरंग उसने नहीं देखा होगा, ठीक है। एक होता है हमारी इच्छा से लेना, एक होता है अपनी इच्छा से लेना, तो इसको जो मिला होगा उसमें वो नहीं, आप इससे लेना जो इसको क्या इसने लिया पूछो उनसे आप शेयर कर, हाँ ये तो लिया, ये लिए क्या ईमेल वाले, इमेज वाला एक है तीसरा, वो भी पढ़े हैं इसमें, और भी पढ़े हैं मायापुर वाले सारे, मायापुर के सारे पीपीटी पढ़ी हैं भगवद गीता की, क्वेश्चन आंसर उसमें होते हैं, वहाँ आपसे नहीं कर रहे हैं उसमें, क्वेश्चन आंसर भी है, ग्रुप डिस्कशन भी है उसमें,
टाइम नहीं है, वो भी इसमें पड़ी थी, इसलिए अपनी बुद्धि से उतना ही मिलेगा जितना तुमको समझ में आएगा। अपने आप उठाओगे तो चार पांच टापियां आएंगी ना, दादा देगा तो मुट्ठी भर के देगा, ये तो बना मूर्ख बच्चा। हाँ नोट है क्या, हो सकता है होंगे, अच्छे हैं वो देखने जैसे। एक अध्याय का दूसरे अध्याय से क्या संबंध है वो लिखे हो, लिखा होगा इस श्लोक में क्या पॉइंट, मुख्य पॉइंट है आपको स्टडी के लिए बड़ा अच्छा है। हमारे दृष्टि से हम तो उनको पढ़ाने के लिए देख लेते हैं, लेकिन और बातें बहुत सारी अध्यात्मिक और की जा सकती हैं, लेकिन पढ़ने के लिए अच्छा है वो। अच्छा जी आगे आइए, क्या नाग सर्प, सर्पों में वासुकी है, नागों में अनंत है। तो सर्प एक मुंह वाले होते हैं और अनंत जो नाग है अनेक मुख वाले होते हैं। वो मंथन में वासुकी था, शवनी के कल शंकर जी गले में, वैसे वो शंकर जी संकर्षण की उपासन है और संकर्षण का प्रतीक सांप है, इसलिए वो सांप गले में रखते हैं। कौन सा रखते हैं वो जाने, लेकिन वो रखते इसलिए है क्योंकि अपने गुरु संकर्षण को याद रखना चाहते हैं, वो संकर्षण के ही उपास हैं। प्रभुपाद जी आगे क्या लिखते हैं, यम इज सिचुएटेड इन द प्लैनेट नियर द अर्थली प्लैनेट। ये यम लोग नीचे गर्भ सागर के पास में है, वो यम लोक नीचे है, यमराज की ऑफिस अरियामे के साथ है, अरियामा जहाँ बैठता है वह यमराज बैठता है। आफ्टर देट दोज हु आर वेरी सिंपल टेकन टू द यमराज। अच्छा जी ऊपर डरा रहे, प्रहलादस्मि दैत्यानां काल कल्यतामस्मि मृगाणां च मृगेन्द्रोऽहम् वैनेत्यस्य पक्षिणां। दित्ति के पुत्रों में मेरी विभूति है प्रहलाद, दैत्यों में मतलब दित्ति के पुत्रों में मतलब वंश में मैं प्रहलाद हूं। काल कल्यतामस्मि सबको दंड देने, सबको तोड़ मोड़ के नाश करने वालों में मैं काल हूं। कल्यतम का मतलब जो चीज बनी है उसको नाश करने वाला काल है। अमंग दी कांग कंट्रोलर आई एम टाइम, सबको वश में रखता है काल। मृगाणा मृग दो पशु में मैं शेर हूं। वैनत्य कौन, वैनत्य कहते हैं विनता के पुत्र को, विनता के बेटे को गरुड़, ये गरुड़ है। पक्षियों में मैं विनता का पुत्र गरुड़ हूं, विनता गरुड़ की माँ का नाम है, वैनत्यो गरुड़। तो पक्षियों में गरुड़ है। विष्णु प्लीज विथ गरुड़ आफ्टर ही एग्जिबिटेड पावर्स इन स्टीलिंग द पार्ट ऑफ नेक्टर आस्ट हिम टू टेक बून। गरुड़ आस्ट टू बी हिज कैरियर एंड बी इमॉर्टल विदाउट ड्रिंकिंग नेक्टर। विष्णु ग्रांटेड बोथ रिक्वेस्ट। तो गरुड़ कैसे भगवान का वाहन बना है थोड़ी सी जानकारी दी गई है। गरुड़ ने एक बार अपनी माँ के लिए अमृत का कलश चुरा लिया, तो भगवान ने उसको कहा कि अब क्या वरदान चाहिए, तो दो वरदान मांगे। अब भगवान का वाहन है। प्रभुपाद आदित्य वाला लिख लिया, प्रहलाद का नाम लिख लिया, प्रहलाद की कथा लिख ली। सबड्यूइंग प्रिंसिपल इज टाइम, गरुड़ हो गया। पवन पवतामस्मि राम शस्त्र भृतामहम् जसाणाम मकरश्चास्मि श्रोत्सामस्मि जाह्नवी। पवन पवतामस्मि पवित्र करने वाली जो चीजों हैं उसमें मैं हवा हूं। अमंग द प्यूरिफायर एंड द स्विफ्ट आई एम द विंड। राम शस्त्र धृतामहम ये कौन है भाई आपके विचार में, शस्त्रधारियों में मैं राम हूं, परशुराम ये श्री रामचंद्र नहीं है, श्रीमचंद्र रामचंद्र विभूति नहीं है,
रामचंद्र साक्षात भगवान है। तो ये है परशुराम। जसाना मकर शास्मी जलचरु में मैं मगरमच्छों। जसाना का मतलब जल में रहने वालों में, मकर का मतलब मगरमच्छ, और स्रोत शाम स्रोत मतलब जल चलने वाली नदियों में मैं जाह्नवी हूं। ये जाह्नवी गंगा को क्यों कहते हैं? जाह्नू ऋषि की पुत्री है। ठीक है जी। मकर क्या लिखा है? शार्क लिखा है मकर। ए भगवान के मकर कुंडल होते हैं, कैसे लगते हैं भाई? शार्क मछली जैसे लगते हैं ना। मकर जशाना मकर चाश्मी शार्क हूं। कहां गया? यहां है क्या? गया चला गया कहीं? अमंग द एनिमल्स नाइन, इसमें तो नहीं है ना। अमंग द बियर ऑफ द वेपन आई एम परशुराम। ठीक है, चक्रवर्ती पाद लिख रहे हैं। प्यूरिफाइंग एंड मूविंग आई एम विंड। He is suitable for vibhuti. He is an avatar, avesh avatar, because he is an outstanding jeev among those who have been given power by the Lord. He Parshuram ke liye likha hai. Note, Ram is taken as Parshuram rather than Ramchandra, since he is jeev. Jeev can be vibhuti, but not the Lord himself. Ye bhi ek siddhant theek nahi laga hai. Vaman dev vibhuti kaise ho gaya phir? Kapil dev vibhuti ho gaya. ठीक है, लिखा है पद्म पुराण में, लिखा है पद्म पुराण कोटेड इन भागवत। ओ देवी आई हैव रिसाइटेड टू यू द स्टोरी ऑफ परशुराम द शक्ति अवेश अवतार ऑफ द लॉर्ड। ऑल्सो इट सेज ही टुक बर्थ एज एन एम्पावर्ड जीव। द करेक्टरिस्टिक ऑफ द अवेश अवतार आर ऑल्सो मेंशन इन द भागवत अमृत, वेयर द जीव इज फिल्ड विद पोर्शन ऑफ द ज्ञान शक्ति और अदर शक्ति ऑफ द लॉर्ड इज कॉल्ड अवेश अवतार। लघु भागवत अमृत। अमंग फिश जशाणाम आई एम मकर, ए स्पेशल टाइप ऑफ फिश। जान छोड़ा दी। अमंग द रिवर्स आई एम गंगा। मकर मकर आकार कुंडल मछली जैसे होते हैं। मकर मकर आकार कुंडल भगवान के होते हैं। शार्क लिखा है भाई, स्पेशल टाइप ऑफ चक्रवर्ती स्पेशल लिखा है, प्रभुपाद ने लिखा है। शार्क डेंजरस फॉर द मैन। सागराणाम आदरंत मध्यम चैवाहम अर्जुन। ये सर्गा नाम है, सागरा नाम नहीं है। सर्गा नाम आदरंत मध्यम चैवाहम अर्जुन। अध्यात्म विद्या विद्यानाम वाद प्रवत्तामहम। सर्ग का मतलब सृष्टि भगवान विष्णु की, और जब सृष्टि ब्रह्मा करते हैं सेकेंडरी, उसको कहते हैं विसर्ग। तो सर्गाणाम आदि अंतस्य मध्यम। सर्ग का आ बिगनिंग में मैं हूं, मिडिल में मैं हूं, एंड में मैं हूं। चैवाहम अर्जुन। अध्यात्म विद्या विद्या नाम ऑफ ऑल द नॉलेज आई एम द नॉलेज ऑफ द सोल। अध्यात्म विद्या अधिआत्म, अधिआत्म जैसे अध्यक्ष अध्यक्ष होता है ना, अध्यक्ष आंख के नीचे, ऐसे जो आत्मा को अच्छी तरह से समझा ले, अथवा जिस विद्या के नीचे आत्मा आती है उसको अध्यात्म विद्या कहते हैं। तो मैं सोल की विद्या हूँ। वादा नाम प्रवक्ता हूँ, वाद प्रवक्ता हूँ हम। इसका मतलब जब बोलते हैं उसमें दो तीन चीज़ें हैं। मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूँ संस्कृत, तो आपने पढ़ा हो तो लिखा है जलप वितंड वाद। सुना है? जलप विदंड वितंड और वाद, तीन प्रकार की बात होती है। जलप वितंड और वाद, वाद उसको कहते हैं जिसमें गुरु शिष्य के बीच में बात हो परम सत्य को जानने के लिए, या दो उन्नत शिष्यों के बीच में परम सत्य के लिए बात हो उसको वाद कहते हैं। जैसे श्री कृष्ण अर्जुन संवाद है। जलप और वितंड वो है दूसरे को हराने के लिए बात की जाए, कोई कारण हो न हो लेकिन अपनी बात को सच कहे, उसको जलप और वितंड कहते हैं। ये आप देख सकते हैं, ये भाषा के
जलप वितंड और वाद, ये तीन प्रकार होते हैं। यहाँ लिखा है अमंग द थिंग्स क्रिएटेड आउट ऑफ मैटर सर्गाणाम स्टार्टिंग फ्रॉम द महातत्व आई एम द बिगिनिंग एंड एंड मिडल। अब आपने पढ़ा नहीं होगा वैसे, सर्ग छह प्रकार की सृष्टि को सर्ग कहते हैं, उसको कहते हैं प्राकृतिक सर्ग, और ब्रह्मा जी करते हैं कहते करते हैं उसको कहते हैं वैकारिक सर्ग, वैकारिक विसर्ग। तो वो छह प्रकार की क्या है, महातत्व के ऊपर भगवान दृष्टि जानते हैं, फिर अहंकार की उत्पन्न होती है, अहंकार सतोगुण में, अहंकार रजोगुण में, अहंकार तमोगुण में, उससे दस इंद्रियां, एक मन और पांच तन मात्राएं, ये 16 चीजें बनती हैं, इसको कहते हैं सर्ग। ये छह प्रकार का होता है, और फिर इंद्रियों के देवता होते हैं इसके हाथ, इसको कहते हैं सर्ग। और फिर वैकारिक होके जो ब्रह्मा जी करते हैं वो चार प्रकार की सृष्टि करते हैं, इसको हमने बात की थी पहले, याद है किसी को ब्रह्मा जी की चार प्रकार की सृष्टि कौन सी है? ह्यूमंस, एनिमल्स, प्लांट्स, डेमिगॉड्स, ये चार ब्रह्मा की है, इसको विसर्ग विसर्ग कहते हैं। और जो प्रकृति के छी है, छह है, 16 कम जो प्रकृति है वो सर्ग कहलाती है विष्णु की। तो ये उसकी बात कर रही सर्गानम। इन द 28th वर्स कृष्ण सेज अहम आदिश्च मध्यम च भूतानाम अंत एव च, हिज विभूति ऑफ क्रिएशन मेंटेनेंस एंड डिस्ट्रक्शन वर इन रेफरेंस टू लिविंग एंटिटीज, दिस हिज कॉन्शियस पार्ट इन दिस वर्स। उस वहां जीवों की सृष्टि के लिए लिखा था, यहाँ जो है सिर्फ जड़ प्रकृति है उसके लिए लिखा है। दस देर इज नो रिपीटेशन, रिपीटेशन नहीं है। ओके, अंगानी वेद चत्वारो मीमांसा न्याय विस्तृ धर्म शास्त्र प्राणाम च विद्या एतस चतुर्दश। अब विद्या 14 प्रकार की विद्या है, पहले ये विद्या सब गुरुकुल में पढ़ाई जाती थी। The four Vedas, the six Angas, note, कौन से six अंग है? शिक्षा, छंद, व्याकरण, निरुक्त, ज्योतिष और कल्प, और इन सब की अंग्रेजी माना लिखी हुई है। प्रोनाउंसिएशन, मीटर, ग्रामर, मीनिंग, एस्ट्रोलॉजी, रिचुअल, एंड दे आर कॉल्ड सिक्स वेद अंग। मीमांसा न्याय, नोट, इट इज क्लियर दैट दीज आर दी न्याय, दीज आर दी न्याय कैन रेफर टू दी ब्रह्मसूत्र आर गौतम्स न्याय आर ए लॉजिक इन जनरल। मीमांसा कैन रेफर टू कर्म मीमांसा डॉक्ट्राइन। धर्मशास्त्र, पुराणास एंड अदर्स आर कंसिडर 14 टाइप ऑफ नॉलेज, विष्णु पुराण में लिखा है, इसको वेद कहते हैं। वेदानाम जो अध्यात्म विद्या, ये चार प्रकार, ये 14 प्रकार की विद्या है। अमंग दीज टाइप ऑफ नॉलेज आई एम द नॉलेज कंसर्निंग आत्मा, द नॉलेज ऑफ द वेदांत, द फोर चैप्टर्स कॉल्ड चतुर्लक्षाणी विद्या। जो वेदांत में चार अध्याय जो हैं, जिसमें चतुर्लक्षाणी विद्या है, विच डिफाइंस परमात्मा एंड हिज एसोसिएट्स। द फर्स्ट चैप्टर ऑफ वेदांत नोज शोज ब्रह्म एज द सब्जेक्ट ऑफ द वेदास। सेकेंड चैप्टर सॉल्व द कंट्राडिक्शन विद अदर स्क्रिप्चर। थर्ड चैप्टर डील विद साधन फॉर अटेनिंग ब्रह्म, एंड फोर्थ चैप्टर डिस्क्राइब अटेनमेंट ऑफ ब्रह्म। आई एम वाद ऑफ दोज हु डिबेट, वाद, जलप एंड विदंट आर फेमस एज द थ्री टाइप ऑफ आर्ग्यूमेंट्स। When the both party desire to win by establishing their own opinion with proofs and arguments and refuting the opponent's view with circumventation, chal, false generalization, jati, chal, jati, and syllogistic fault, nigrahistan, it is called jal.
When one party refutes the opponent's view by above means without establishing his own opinion is called vitanda. These two type of debate with desire to win simply display skill in debating and bear no result. That discussion having a desire for truth is called vad. Being outstanding for being fruitful in determining truth, vad is maya vibhuti. अब आपको वितंड की भी definition है इसमें और जलप की भी definition है. Prabhupada लिखना, among the created manifestation, the first is the creation of the total material elements. The explanation before in Akasam mention is created considering Mahavishnu, Garbhodakshaya Vishnu, Kirodakshaya Vishnu. Brahma is secondary creator, who sarga, ye visarga. अब प्रभुपाद जी आगे क्या लिख दे, एजुकेशन में क्या हूं, चार वेद चिक वेद है जो वेद वेदांग सब लिखे हैं प्रभुपाद ने. बुक ऑफ लॉजिक रिलेशन पुराण है वही श्लोक है. सो ऑल टूगेदर आर दी 14 डिविजन ऑफ द बुक्स एजुकेशन ऑफ दीज ऑल बुक्स द अध्यात्म विद्या और स्पिरिचुअल नॉलेज पर्टिकुलरली वेदांत सूत्र रिप्रेजेंट कृष्ण और उसमें विचार अध्याय. Among the logicians, there is a different type of argument, supporting one's argument, evidence and support the opposing side is called jalpa. Merely trying to defeat the opponent called vitanda, but the actual conclusion is vad. ये प्रभुपाद ने तीनों लिखी है, ठीक है. अक्षराणाम अकारो अस्मि द्वंद समासिकस्य च अहम ए अहमेवाक्षः कालो धाता अहम विश्वतो मुखः. आई एम द लेटर अ अमंग द लेटर्स. अ जो पहला शब्द है अकार में हूं अकार हूं. अमंग द कंपाउंड आई एम द्वंद. द्वंद का मतलब जैसे कृष्ण बलराम द्वंद है. ओके और फिर हम जो अमंग द डिस्ट्रॉयर आई एम शिवा. काल को या शिवा लिखा है इसका मतलब जो प्रलय करता है क्योंकि काल पहले आ गया कंट्रोलर में तो यहां चक्रवर्ती पाद इसको शिवा लिखते हैं. एंड अमंग द क्रिएटर आई एम ब्रह्मा विद फोर हेड्स धाता विधाता ब्रह्मा को कहते हैं विश्व तो मुखम चार मुख वाला. आई एम द लेटर है अमंग द लेटर्स अमंग द कंपाउंड आई एम द्वंद अमंग द डिस्ट्रॉयर आई एम फायर ऑफ यूनिवर्सल डिस्ट्रक्शन. बात एक ही है कहाँ से निकलती है शंकर जन से मुख से निकलती है और शंकर जी के तांडव से. तो वो डिस्ट्रक्शन का मतलब जो प्रलय वाली डिस्ट्रक्शन है वो काल है. यहाँ कौन करता है संकर्षण भी करते हैं और शिव भी करता है और लास्ट में आई एम ब्रह्मा. ये तो सही है. अब द्वंद कंपाउंड सुपीरियर अमंग कंपाउंड सिंस इज एलिमेंट्स इक्वल अमंग द डिस्ट्रॉयर्स आई एम द indestructible time refers to the Mahakal Rudra famous as destroyer. Among the creator I am Brahma Dhata with four heads. Among the latter I am A. The Shruti says Akaro Vai Sarva Vaka. The letter A is all letters. Aitriya Arnakya. Among all the type of compound word I am Dwanda because both elements have equal importance. कौन सा है देखना इसको द्वंद में एग्जाम्पल होना चाहिए. माता पिता दान पुण्य राग द्वेष रामकृष्ण एंड द अदर टाइप ऑफ कंपाउंड अव्य भाव तत्पुरुष ये असल में संस्कृत है. और कौन से द्वंद हैं एक तो हमने बता दिया द्वंद कौन सा द्वंद बताया द्वंदाना समास सम अक्ष द्वंदाना द्वंदाना समक्ष है. तो और कौन से द्वंद है ये और द्वंद लिखिए और द्वंद कौन से है अव्यविभाव युद्ध तत्पुरुष और ब्रह्मी ब्रवीति ये सब जो है और समास है ये संस्कृत के और समास हैं.
Among the destroyed, I am the indestructible Kal. This is fire emanating from the mouth of Sankarsana at the time of universal destruction. Among the created, I am four-headed Brahma. Prabhupada ki likhte, Akar, the first letter of Sanskrit alphabet, is the beginning of the Vedic literature. Without Akar, nothing can be sounded. Therefore, beginning of the sound. The Sanskrit, there are also many compound words. Of all the dual words, like Ram, Krishna, is called Dvanda. Among the kind of killers, I am the ultimate, because the time, everything time represents Krishna. Due to the course of time, there will be a great fire. Where Prabhupada ne fire liya hai, iska matlab sankarshan liya hai. Prabhupada ne Baldev Vidya Bhushan se काल को फायर लिया है जो संकर्षण के मुख से निकलती है. कब निकलती है? जब प्रलय होती है. अमंग द लिविंग एंटिटीज हु आर क्रिएटर फोर हेडेड ब्रह्मा देयर फॉर इज ओके. ये हो गया. अब मृत्यु सर्वस्याहम उभयस्य भविष्यताम कीर्ति श्रीवाक्च नारीणाम स्मृति मेधा धृति क्षमा. Among death, I am that which take away all memory. Mrityu sarvascham. Among all the transformation of the body, which will take place, I am the first one. Birth. जैसे छह होते हैं ना, जन्म लेने से मृत्यु तक. जन्म लेता है, बड़ा होता है, बच्चे देता है. उन छह में मैं birth. जो छह प्रकार के शरीर में परिवर्तन आते हैं, उसमें मैं उभवेश्च भविष्यताम. अमंग द ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ द बॉडी विच इज उभवेश्च भविष्यताम. अमंग वुमन नारी नाम आई एम कीर्ति श्री वाक स्मृति मेधा धृति क्षमा एंड अदर्स वाइफ्स ऑफ द धर्म. चक्रवर्ती बात कहते हैं ये धर्म की पत्नियों का नाम है जो धर्म के ऊपर चलती है. प्रभुपाद जी का तत्पर थोड़ा इससे अलग है. अमंग ऑल टाइप ऑफ डेथ्स which are happening at every moment, I am the death which take away all memory. भाई रोज सोते हैं, रोज मर जाते हैं, लेकिन एक दिन सब कुछ चला जाएगा, वो मृत्यु में हूँ. And it is said, मृत्यु अत्यंत विस्मृति ही. Death is extreme forgetfulness. ये भागवत के अंदर death की definition है. अत्यंत विस्मृति. Among the transformation which take place, I am, ठीक है, birth. Among women, I am the fame, beauty, refined speech. These three and the four, memory, intelligence, fortitude and tolerance, cha indicate others, wives of dharma such as Maruti. Murti hai, Murti mata dharma ki hai na, iska beta hai Nar Narayan. Badrinath mein Murti mata ka mandir hai. Nar Narayan ki mata hai. Dharma ki patni hai Murti. Among the death, हो गया. Among the transpiration, हो गया. Among women, the seven listed are standing with Kirti are my vibhutis. They are deities. Just by possessing a reflection of their qualities, men become praiseworthy. Prabhupada ने ये भाव लिया है कि ये अधिष्ठात्री देवियां हैं. इसका किसी के ऊपर भी थोड़ा लक्षण किसी में आ जाए तो भाग्यशाली हो जाएगा. ये feminine qualities है प्रभुपाद लिखेंगे. Kirti means fame because of the good fortune like religiosity. Shri means wealth in the areas of dharma, earth and kam, or effulgence of the body. Vak means cultured language which can express anything. Smriti is the power of remembering things which have been experienced. Medha is the power of understanding the meaning of many scripture. Dhriti is the power to extinguish agitation when it appears, and Kshama is the power to remain unchanged, a unchanging heart on receiving either joy or sorrow. ये इन शब्दों का अर्थ है. प्रभुपाद लिखते हैं ये जो जन्म लेता है तो मरण उसके साथ हो जाता है, लेकिन अंतिम जो मौत है उसको काल कहते हैं. यहाँ जो पहला है, future development of living entities, six changes of birth है.
ये हमने डिस्कस किया सिक्स चेंजेस बर्थों सेवन ऑपुलेंस लिस्टेड फेम फॉर्चून आर कंसिडर्ड फेमिनाइन इफ ए पर्सन पजेस ऑल ऑफ देम और सम ऑफ देम ही बिकम ग्लोरियस ये चक्रवर्ती ये बलदेव विद्याभूषण का कि ये मूर्तियां हैं अधिष्ठात्री देवियां हैं इन इन गुणों की इनका थोड़ा भी किसी के अंदर आ जाए तो वो भाग्यशाली बन जाता है और प्रभुपाद जी कहते ऐसे क्योंकि ये फेमिन है तो संस्कृत जो भाषा है वो भी तो पुण्य स्त्रीलिंग है इसलिए वो सबसे बड़ी महान है इफ आफ्टर स्टडिंग वन कैन रिमेंबर द सब्जेक्ट मैटर ही इज कॉल्ड इज गिफ्टेड इज गुड मेमोरी स्मृति प्रभुपाद ने इन सब का नाम दिया है एक बार एक हिंदू सम्मेलन में स्त्रियों ने कहा देखो भगवद गीता में इतने गुण भगवान ने किसी पुरुष के नहीं लिखे हैं जितने स्त्रियों के लिखे हैं स्त्रियों के बहुत गुण हैं व्रत साम तथा साम नाम गायत्री छंद साम अहम मासा नाम मार्ग श्री शुभम ऋतु नाम कुसुमाकर व्रत साम तथा साम नाम साम वेद में भी जो व्रत साम है वो मेरी विभूति है छंदों में गायत्री मेरी विभूति है महीनों में मार्ग श्री ये जो चल रहा है ये जो बसंत का जिसमें फूल आते हैं मासानाम मार्ग श्री श्वास ऋतु नाम कुसुम आकर वो मार्ग श्री कहते हैं मेरे ख्याल में अक्टूबर नवंबर दिसंबर है Among the month, I mark such a note. This is the first month in the calendar system, Mark Srish. Masana Mark Srish. Among the season, I am spring season, Kusumakar. कौन सा? मैराथन के महीने को Mark Srish कहते हैं? अभी पता लग जाएगा. Among the Veda, I am Sam Ved. This was stated previously. Now the Lord speak about among the Sam Ved especially. Based on the words of the Rig Ved, the Brat Sam, special song based on the words of Rig Ved, Brat Sam, which start with the Twam Yadi Bhavamahe, Rig Ved, is special, being chanted at the end of ceremonies, praising the Indra for his having great powers. Among the verses, Endowed with regular meter and lines, Chandasam, I am Gayatri verse, being most excellent because it gives second birth to the three higher classes, Gayatri Mantra, se unka dusra janam hota hai. Baldev Vidya takes Chanda as verse rather than meter. There are many verses in Gayatri meter. The verse is Gayatri meter. In Gayatri meter, which is famous, is The initiation mantra for the second born, तो गायत्री को वर्ष लिया है बलदेव विद्याभूषण ने rather than छंद ओके मार्गशीर्ष मंथ इज बेटर देन द अदर मंथ्स देयर इज सप्लाई ऑफ न्यू ग्रेन्स प्रभुपाद साफ कर देंगे इसको सामवेद Song planning, demigods, Sanskrit, there's a definite rules and regular for poetry, rhythm and this. So Gayatri Chand Sam ki baat ho rahi. Gayatri Mantra is Srimad Bhagavat mein, Gayatri Mantra hai. The mantra is meant for spiritually advanced people. And when one attains success in chanting it, he can enter into the transcendental position of Lord. One must acquire the quality of perfectly situated person. And qualify goodness according to the law of material nature in order to chant the Gayatri Mantra. So Bhagavan Prabhupada ne bhi Gayatri ko mantra liya. November, December ke mahine ko Marg Shirsh kehte. Marg Shirsh November, December. Spring season hai. Jisme Ram ji ka avatar hota hai. Dyutam chalyatam asmi. तेजस चास्मि तेजस तेजस्वी नामहं जयोस्मि व्यवसायोस्मि सत्वं सत्वतामहं आई एम गैम्बलिंग इन द चीटर्स
among conquerors I am the victory, among those who endeavor I am the endeavor, and among the strong I am the strength. Prabhupada, there are many kind of cheater all over the universe. Of all the cheating process, gambling stands supreme and therefore represent Krishna. As Supreme Krishna can be more deceitful than any mere man. The unfortunate commentator who wants to cheat Krishna and public by saying that there is somewhat greater than Krishna is cheated by Krishna. And the commentator cannot understand Krishna after any length of time. Prabhupada ne chhale chhale tam asmi mein commentator ko Krishna ke dwara chale gaye ye likha hai. If Krishna chooses to deceive a person, no one can surpass him in his deceit. His greatness is not simply one sided, it is all sided. Chori karne mein bhi usse acha koi nahi. Among the victorious, the victory, the capital is friend. Among the enterprising and industrious, he is the most. Among the adventure is strong. When Krishna was present on the earth, he surpassed in his strength to everybody. In his childhood, lifted Govardhan. No one can surpass him in cheating. No one can surpass him in splendor. No one can surpass him in victory. No one can surpass him in enterprise, no one can surpass him in his strength. Prabhupada ne aise likha, ab vrishninam vasudevo asmi, pandvanam dhananjaya, muninam api aham vyasa, kavinam ushna kavihi. Ab ye bahut bada bhari shabd hai, vrishninam vasudevo asmi. Wo Krishna to nahi hai na, apne aap ko thodi kahega main vibhuti hu. To iske do arth ho sakte hain. या तो वासुदेव भगवान का पिता, एक तो अर्थ ये करते हैं कुछ और कहते हैं बलराम दूसरा वासुदेव है, वासुदेव का पुत्र तो बलराम भी थे ना, तो बलराम भी किसी ने माना है और किसी ने माना है वासुदेव स्वयं पिता कृष्ण का. पांडवों में मैं धनंजय, वही तो साफ है. मुनियों में मैं व्यास हूँ और कवियों में मैं उष्णा कवि. उष्णा किसको कहते हैं? शुक्राचार्य को. जो दैत्यों का कवि है शुक्राचार्य, उसको कहते हैं उष्णा कवि. उष्णा शुक्राचार्य का नाम. अब चक्रवर्ती पाद कहते हैं विष्णु में वासुदेव हूँ, हु इज माय फादर. चक्रवर्ती पाद वासुदेव को वासुदेव मानते हैं, कृष्ण का पिता. बलदेव सेज दैट वासुदेव रेफर टू बलराम. तो जाय कहो वासुदेव कहो या बलराम कहो, लेकिन कृष्ण नहीं है ये. ठीक है, वासुदेव विष्णु में कृष्ण नहीं. ठीक है, अब वो ये संस्कृति हमारे कौन पर वासुदेव में सिंपली मीन समटाइम द लॉन्ग इज यूजिंग अमंग द विष्णुज I am myself the son of Vasudev. This however is not agreeable. ये ठीक नहीं है. As it does not mean anything. इसका मतलब संस्कृत से वो समझ आ रहे हैं कि ये नहीं मानना. संकृष्ण या बलराम है, बलराम कहते हैं वासुदेव है संकृष्ण या बलराम. वामन, दो वामन कपिल एंड अदर मेंशन इन द चैप्टर आर विभूतिस आर डायरेक्टली द लॉर्ड एंड दस द क्रिएटर्स and destroyer of the material world, calling them vibhuti is accepted by meditating on their being avatar, expansion of the Krishna. It should be understood that the expansion, though non-different from Krishna in potencies, do not manifest all the potencies. Ye bhi to Bhagawan ke avatar hi hai vibhutiyon mein. Among the Pandava, I am Arjun. व्यास, बादरायण एंड शुक्राचार्य. प्रभुपाद की लिखते हैं बलदेव, प्रभुपाद ने बलदेव लिया है एंड बलदेव आर कृष्णा इंटीमेट एक्सपेंशन. प्रभुपाद ने बलदेव लिया है. ठीक है,
प्रभुपाद एक और एंगल बता रहे हैं, बिकॉज कृष्ण नेवर लीव वृंदावन, देयरफॉर ऑल द एक्सपेंशन ऑफ कृष्ण व्हिच गोज आउट टू वृंदावन, दे आर वासुदेव। प्रभुपाद एक और दृष्टिकोण दे रहे हैं, चतुर्भुज वासुदेव कृष्ण वो वासुदेव है, द्विभुज कृष्ण जो है वो अलग है। ओके, उष्णा शंकराचार्य, दंडो दम्यताम अस्मी नीतरस्तमी जिगिस्ताम मोनाम अस्मी गुहानाम ज्ञान ज्ञान वतामहम आई एम पनिशिम अमंग दी ऑल दोज हु पनिश, दंडो दम्यताम अस्मी नीतरस्मी जिगिस्ताम इन दोज हु डिजायर विक्ट्री आई एम दी प्रॉपर पॉलिसी नीति, आई इन सीक्रेट आई एम साइलेंस I am knowledge in those who have knowledge. Srila Prabhupada, there are many suppressing agents of which the most important are those that cut down miscreant. When miscreant are punished, the agency of chastisement represents Krishna. Dushta dalan ka karya jo bhi kare, wo Krishna ki vibhuti hai. Among those who are trying to be victorious, the field of activity, any field of the example, The victorious element is morality. जो न्याय से विजय प्राप्त करता है वो मेरी विभूति है। Among the confidential activities of the hearing, thinking and meditating, silence is most important. मौनम, मौन किसमें है? गुयानम, बहुत गोपनीय चीजों में मौन हूं। ये चापि सर्वभूतानां बीजं तदहं अर्जुन न तदस्ति विना यत्स्यां मया भूतं चराचरं आई एम द सीड व्हिच कॉजेस ऑल लिविंग एंटिटी टू मैनिफेस्ट टू अर्जुन मूविंग और नॉन मूविंग लिविंग एंटिटीज नो नॉन मूविंग मूविंग कैन एग्जिस्ट विदाउट मी। खत्म कर रहे हैं बात को कि जो दिख रहा है चर या अचर मैं उसका बीज हूं, उसके बगैर उसका अस्तित्व हो ही नहीं सकता। ये कथा पूरी हुई। अब लास्ट बट वन वर्स, नाम तो अस्ति मम दिव्या दिव्यानां विभूतिनां परंतपा एषा तु देशतः प्रोक्तो विभूतिर विस्तरो मया। There is no end to my wonderful vibhutis, O afflicted of enemies. Only briefly declare. Here I have only briefly declared the expense of my vibhutis. थोड़ी सी बताए, बेअंत है। और अब यद यद विभूति मत सत्वम श्रीमद भूर्जवतम एवा तत्तद एवा गच्छत्वम मम तेजो अंश संभवम। व्हाटएवर ऑब्जेक्ट इन पास्ट प्रेजेंट और फ्यूचर डिस्प्ले मैजेस्टी एक्सीलेंस और स्ट्रेंथ नो दैट हैज अराइजन फ्रॉम जस्ट ए फ्रेगमेंट ऑफ माय पावर। माय ग्लोरियस एंड ब्यूटीफुल एग्जिस्टेंस शुड बी अंडरस्टूड टू बी but a fragmental manifestation of Krishna's opulence, whether it be in the spiritual or material world. Anything extraordinarily opulent should be understood, considered to be representative of Krishna. Last verse. Athva bhavune tena kiva gyatena tav arjuna vishthabhyam aham idam krishnam eka ansena istito jagat. But what is the use of knowing all these individual vibhutis, Arjun? Please understand, by just one portion of myself, I am firmly established in this universe. मेरे एक अंश से ये दूसरा विश्व
दिख रहा है, ये मेरे अंश एक से दिख रहा है। Having explained the vibhutis individually, Lord now speak of them as a whole. What is necessary for you to know vibhuti? Oh Arjun, I remain firmly fixed within all the universe headed by Shiva and Brahma, which is composed of matter and jiva. I have created by my power of creation and contained by my power of containment. Note, everything is me. Pervaded by my power of pervasion. Note, it is by everything. I am in everything. I maintain it by my power of maintenance. By just one of my part, the three Purusha as antaryami of Prakriti, Sameshti Jeev and Vesti Jeev. वही कारण दक्षाई, गर्भो दक्षाई एंड क्षीरो दक्षाई की बात है। इन तीनों के द्वारा ये सारी सृष्टि चल रही है, वो मेरा अंश है, वो एक छोटा सा मेरा अंश है, ये तीनों विष्णु मेरा एक विस्तार है। सिंस आई परवेड एवरीथिंग ऑल द वंडरफुल एंड पावरफुल ऑब्जेक्ट शुड बी अंडरस्टूड एज माय विभूतिज। इन द 10th चैप्टर कृष्णा इज वर्शिप एज पर्सन हु दोज as a person whose one portion upholds the universe and by the fraction of those powers whose power the sun and other personalities have their profound power. Ab Srila Prabhupada ka tatparya aap pad lena aur phir sukhi hoke so jana, theek hai? Hare Krishna. Humne kaise bhi karke 10th adhyay tak आपको कथा सुना दी। हरे कृष्णा। 2 घंटे हो गया नौकरी।